कम्युनिकेशन टुडे की 80वीं वेबिनार में आप सभी मित्रों का हार्दिक स्वागत अभिनंदन। लगभग 3 वर्ष पहले प्रारंभ हुई हमारी इस यात्रा की आज 80वीं कड़ी है और एक महत्वपूर्ण विषय पर हम चर्चा करने जा रहे हैं, मन की बात, एन एपिक ऑफ पॉजिटिव कम्युनिकेशन। इस विषय पर विस्तार से बात करें उसके पूर्व मैं शहीद मंगल पांडे पीजी गर्ल्स कॉलेज में अंग्रेजी की व्याख्या था, कम्युनिकेशन टुडे की सहायक संपादक, इस वेबिनार सीरीज की ऑर्गेनाइजिंग सेक्रेटरी तथा साहित्य की विभिन्न विधाओं में निरंतर सृजनरत डॉक्टर उषा साहनी से अनुरोध करूंगा कि वे सरस्वती वंदना और आप सभी के स्वागत के साथ आज के इस वेबिनार को प्रारंभ करें। डॉक्टर उषा साहनी, आभार सर। माँ शारदे के श्री चरणों में 2 पंक्तियां प्रस्तुत कर रही हूँ। या कुंदेन्दु तुषार हार धवला, या शुभ्र वस्त्रावृता, या वीणावर दंड मंडित करा, या श्वेत पद्मासना, या श्वेत पद्मासना, या श्वेत पद्मासना। A warm welcome to each and every one present here on this virtual platform. We all are really fortunate that under the able guidance and supervision of Professor Sanjeev Bhanavat, we are running this 80th webinar of the webinar series of Communication Today. We all know that this particular journal is a bilingual journal for media education. Earlier, all the journals were basically in English language, but the entire credit goes to Professor Bhanavat, who had made this effort to put in both the languages so that the people who are comfortable in Hindi language, they can also read and get the ideas and insights in their mother tongue. Plus to that, we are again really fortunate that in spite of the fact that there came so many ups and downs health-wise with Professor Bhanavat also. But when we started on 2nd of October 2022, this webinar series, we were not aware that we'll be able to complete and we'll be able to continue for so long. But his efforts, the regular efforts, made it successful. And we are on the 80th webinar at present. Plus to that, this Communication Today, this journal, has given a wide platform to the youngsters, the young academicians, to the practitioners and the research scholars, plus the students of media education, those who could write articles, research papers and thoughts, etc., and contribute to this journal. Professor Bhanavat has come up with special issues also on media educational topics, and they have been numbered as 10 till now. And he is already in progress to continue more. And I'm sure, we all are sure, that the efforts of him are going to really be remarkable and will be having n number of more special issues contributing to media education. Today, we are going to talk about a particular topic that is a famous one, Man Ki Baat, an epic of positive communication. As we all know, that without communication, as the journal's name also suggests, Communication Today, without communication, it is really not at all possible that a human being can connect with another human being. Though we understand the animals also communicate through their own kind of language, but the language that we are talking here is something which comes out of emotions, which is really important for a human being, because without emotions, without understanding, without acknowledging that what the other person is understanding, it's really difficult to understand the relations. And if the relations are not good, obviously we cannot proceed further. We cannot beautify
a society, a state, a nation, or a universe. So this is the initiative of Honorable Prime Minister, who started with Mann Ki Baat. And today, it's done that 100 episodes have been done. The introductory part will be done by Professor Bhanavat. But yes, we are relishing it as an indicator of something which is connected with the hearts of each one of us. To run this webinar series, the credit, of course, goes to Professor Bhanavat, but I cannot leave Prithvi's name here, the one who is giving the technical support, and to all the participants who have been continuously joining us and listening to all the eminent speakers out here. If I count the eminent speakers that have been here on this platform for so many years, probably we have crossed more than 150 speakers across the nation, plus internationally as well. Professor Bhanavat has left no stone unturned to bring out all these episodes on YouTube channel also, so that those who are not able to attend these webinars here directly, they can listen, they can view it later on. So thanks to Professor Bhanavat for his efforts, continuous efforts. He never stopped, and we know that he's not going to stop, and we give all the best wishes to him, and the team also is working with him. Plus to that, I thank and welcome all the people who are here as participants, and a warm welcome to all the eminent speakers of today. We'll be listening to Sri Jainendra ji, who has already given his insights earlier also. And of course, I cannot keep quiet without saying that he has a wonderful voice, which I am always eager to listen to. And we have Dr. Suresh Verma as another eminent speaker of today's. And we have the young dynamic person, of course, with a new style, Sri Sagar Naik Mule. So I welcome all here on this platform and ask Professor Bhanavat to give the introductory remark of today's topic. Please, sir, thank you so much. Ji, bahut bahut dhanyavad, Dr. Usha, aapke is vistrit prashthbhumi ke liye. Communication Today ki yatra is varsh 27th varsh mein pravesh kar rahi hai, aur hamara jo प्रथमांक है 27वें वर्ष का, वो मीडिया लिटरेसी पर है। इस मंच पर विभिन्न क्षेत्रों के लगभग 300 से अधिक विशेषज्ञ अब तक जुड़ चुके हैं, और आज जैसा डॉक्टर उषा ने बताया कि हम एक महत्वपूर्ण विषय पर चर्चा करने जा रहे हैं, पूरा देश कहीं ना कहीं प्रधानमंत्री के उस मन की बात कार्यक्रम के साथ अपने आप को जुड़ा हुआ महसूस कर रहा है। IIM रोहतक की एक महत्वपूर्ण स्टडी हुई है, जिसमें यह स्पष्ट किया गया है या उसमें निष्कर्ष निकाला गया है, ये जो प्रयोग किया गया था प्रधानमंत्री की ओर से, उसको देश के लगभग 96% लोग किसी न किसी रूप में सुनते रहे हैं या उनका एक्सेस वहां तक है। ये सर्वे देश के संपूर्ण क्षेत्रों में उत्तर, दक्षिण, पूर्व, पश्चिम, उस पर केंद्रित है, और 10,003 उसका सैंपल साइज रहा। लगभग 2,500 व्यक्ति हर क्षेत्र से लिए, चारों क्षेत्रों से उन्होंने, जिसमें 60% महिलाएं और 60% पुरुष और 40% महिलाएं थी। ये सर्वे जुलाई 22 से लेकर के मार्च 23 तक, जो उनके लगभग 99 एपिसोड जो प्रसारित हुए, उन पर एक तरह से केंद्रित था। ये तो एक मैंने सामान्य बात कही, स्टडी की बात कही, लेकिन ये जो प्रयोग किया गया प्रधानमंत्री की ओर से, मुझे लगता है कि दुनिया में अपने आप में एक अनोखा प्रयोग है। अपने श्रोताओं के साथ, देशवासियों के साथ, मतदाताओं के साथ एक भावुकतापूर्ण एसोसिएशन या संबंध स्थापित करने की दिशा में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का ये प्रयत्न, मुझे लगता है ब्रॉडकास्टिंग की हिस्ट्री में लंबे समय तक याद किया जाएगा। नेत्रहीन समृद्ध रेडियो कार्यक्रम के रूप में भी इसको स्वीकार किया गया। वस्तुतः कोई भी प्रधानमंत्री या जिनके हाथ में देश का नेतृत्व है, उनकी एक प्राथमिक जिम्मेदारी होती है कि वो अपने देश की जनता के साथ एक लाइव कॉन्टैक्ट, जीवंत संबंध बनाए रखें। स्वयं एक एपिसोड में प्रधानमंत्री ने कहा कि जब मैं गुजरात का मुख्यमंत्री था, तो फिर भी मुझे बहुत लोगों से मिलने का
अवसर मिलता था, लेकिन जब मैं देश का प्रधानमंत्री बना तो जिस तरह के तामझाम, सुरक्षा चक्र और ये सब थे, मुझे लगने लगा कि मैं कहीं देश की जनता से दूर होता जा रहा हूँ। उन्होंने एक विकल्प तैयार किया 2014 में, जब देश के प्रधानमंत्री का पद उन्होंने ग्रहण किया। उस समय वो दृश्य याद आता है जब वो संसद भवन में प्रवेश कर रहे थे, तो किस प्रकार उन्होंने संसद की सीढ़ियों पर अपना मस्तक टेक करके लोकतंत्र के उस मंदिर के प्रति अपनी श्रद्धा और आस्था व्यक्त की थी। और यही और श्रद्धा और आस्था देशवासियों के साथ भी उनकी जुड़ी, और अक्टूबर 2014 में उन्होंने ये महसूस किया कि रेडियो एक ऐसा माध्यम हो सकता है जिसके माध्यम से मैं दिन प्रतिदिन के जो मुद्दे हैं जनता के साथ, उन विषयों पर बातचीत करूं। और आप देखिए, यदि वो एपिसोड जिन मित्रों ने नहीं सुने हो, कभी देखिए, हमारे यूट्यूब के बहुत सारे चैनल्स उन पर ये उपलब्ध हैं। तो जिस तरह से वो बातचीत करते हैं, उन्होंने देश के अलग अलग क्षेत्रों में जो ऐसे सेलिब्रिटीज हैं जिन्होंने किसी प्रकार का चेंज लेकर गए, चेंज मेकर जिनको हम कहते हैं, उनके साथ एक संवाद स्थापित किया। तो जो हमने विषय रखा है एपिक ऑफ पॉजिटिव कम्युनिकेशन, तो ये जो उन्होंने एक संचार किया इतनी आत्मीयता के साथ, इतने प्रेम के साथ उन व्यक्तियों से वो बात करते हैं कि उनके जीवन में एक बदलाव आता है। और उसका एक उदाहरण हमारे सामने आज सागर मलिक मुले हैं, जिनका रेफरेंस मुझे जनेंद्र जी ने दिया था कि जब प्रधानमंत्री ने अपने एक एपिसोड में उनके बारे में जिक्र किया, मैं यूट्यूब पर देख रहा था उनके कुछ वीडियोस, किस तरह से उनका उनमें बदलाव आया, उनका उत्साह किस तरह से, वो अपने उस प्रोफेशन में विस्तार से बताऊंगा जब मैं उनका परिचय दूंगा। तो ऐसे एक नहीं न जाने कितने उदाहरण हमारे सामने। मैं रेफरेंस देख रहा था 500 अधिक व्यक्तियों के साथ अपने इस कार्यक्रम के माध्यम से देश का प्रधानमंत्री संवाद करता है, और कितना सहज रूप से बात करते हैं। और इसकी पूरी टीम जो लगी हुई है, जनवरी 2014 से उसके साथ जुड़े हुए हैं, किस प्रकार से विभिन्न भाषाओं में ये अनुदित हो रहा है, ये 22 भारतीय भाषाओं में, 29 बोलियों में और 11 विदेशी भाषाओं में। तो मैं ये कहूं कि एक प्रकार से इस कार्यक्रम ने ग्लोबल स्वरूप ले लिया है, एक वैश्विक स्तर पर इन्होंने अपनी पहचान बनाई। काला धन, स्वच्छता अभियान, नशा मुक्ति, परीक्षा में विद्यार्थियों को जो तनाव होता है कैसे उनमें उत्साह का संचार किया जाए, किसानों के मन की बात, खादी, नोटबंदी, इसरो की सफलता, पर्यावरण, स्टार्टअप, वेलनेस, जल संरक्षण आदि, कौन सा ऐसा विषय है जो उनसे अछूता रहा हो। आप कल्पना कीजिए, 39 दिन की एक बच्ची जिसके ऑर्गन डोनेट करने का एक पहल की उनके पिताजी ने, उनके पेरेंट्स ने, माता पिता ने, उनसे जिस तरह से संवाद किया, मुझे लगता है देश में अंगदान के प्रति एक माहौल तैयार करने में प्रधानमंत्री की जो ये पहल है, ये अपने आप में अद्भुत है। मैं कुछ रेफरेंसेस देख रहा था कि क्या दुनिया में ऐसे प्रयोग कभी हुए हैं जब किसी प्रधानमंत्री ने या राष्ट्राध्यक्ष ने इस तरह के कोई प्रयास किए हों। मुझे कुछ रेफरेंसेस मिले कि अमेरिका में ये कुछ प्रयोग किए गए, अमेरिका के 32वें राष्ट्रपति फ्रैंकलिन रूजवेल्ट ने ये प्रयोग किया, लेकिन वो उसमें भी एपिसोड केवल 30 ही थे उनके, आज हम 100 से ऊपर पहुंच चुके हैं। उन्होंने 30 एपिसोड उस समय किए, और ये समय था 1933 से लेकर के 1944। जो पत्रकारिता के विद्यार्थी हैं जानते होंगे, रेडियो का शैशव अवस्था थी, तो एक नवजात माध्यम में किस प्रकार का एक क्रांतिकारी परिवर्तन आ सकता है, इसको रूजवेल्ट ने महसूस किया था। हालांकि जब वो एक प्रांतीय गवर्नर थे तब भी उन्होंने इस तरह कुछ एपिसोड, इस तरह के कुछ एड्रेस दिए थे अपने उस समय के रेडियो पर, लेकिन जब उन्होंने, जब पूरा उस समय का जो अखबार तंत्र है, अखबार हैं, वो रूजवेल्ट के खिलाफ लिख रहे थे, वो एक वर्ग विशेष के या एक जिस तरह से केंद्रित थे एक विचारधारा के, उसमें तब रूजवेल्ट को महसूस हुआ कि मैं कैसे देश की जनता को एड्रेस करूं, हमारी पॉलिसीज से, हमारे आगे भविष्य के जो हम कदम उठा रहे हैं उस पर कैसे परिचित कराऊं। तब उन्होंने रेडियो को माध्यम बनाया, और वो दौर था विश्व युद्ध उस समय हुआ अमेरिका में, किस तरह से इकोनॉमिक रिसेशन आया, बहुत सारे ऐसे मुद्दे थे। तो उन सारी परिस्थितियों को लेकर के जिस तरह से रूजवेल्ट ने एड्रेस किया अपने देश की पब्लिक को, देश की जनता का आत्मविश्वास लौट गया। तो अपने आप में ये एक महत्वपूर्ण प्रयोग उस समय किया गया था। बाद में अमेरिका के जो राष्ट्रपति थे रेगन, उन्होंने भी रेडियो प्रसारण किया, हर सैटरडे को वो कुछ करते थे। और बाद में तो फिर जब और अधिक ये डिजिटल मीडिया का दौर आया, तब अमेरिकन प्रेसिडेंट ने शायद 2009 की बात है जब पहली बार ट्विटर का प्रयोग किया, और उसके माध्यम से वो लोगों को एड्रेस करने लगे। भारत के प्रधानमंत्री ने इस ट्रेडिशनल माध्यम का उपयोग करते हुए भी, जो हमारे अनडिजिटल प्लेटफॉर्म्स हैं, उसका भी उन्होंने भरपूर उपयोग किया है, ताकि देश की अधिसंघ जनसंख्या तक वो पहुंचने का
प्रयास कर सके, चाहे बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ कार्यक्रम हो। अभी मैं देख रहा था कि एक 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 जो पिताजी थे वो अपनी बेटियों के साथ फोटो खींच रहे हैं, सेल्फी विद डॉटर्स, और शायद हरियाणा के ही वो सज्जन थे, और किस तरह से उसको एक अभियान के रूप में बदल दिया। तो प्रत्येक महीने के अंतिम रविवार को प्रसारित होने वाला ये प्रयोग, मुझे लगता है जिस प्रकार से रिजल्ट के उस दौर में जो पॉपुलर रेडियो शोज थे उनसे भी अधिक लिसनिंग 59 से लेकर 70% श्रोता उससे जुड़े थे रिजल्ट के शो की थी, शायद यही स्थिति प्रधानमंत्री के मन की बात की है, जिसके बहुत सारे जो पक्ष हैं उनकी चर्चा हमारे एक्सपर्ट्स करेंगे जो शोध अनुसंधान में जुड़े हुए हैं। नर्वस 90s की बात भी प्रधानमंत्री ने की थी अपने 99th एपिसोड में, और अब मुझे भी एक अजीब सा रोमांच हो रहा है जब ये सब कुछ मैंने पढ़ा देख रहा सुन रहा हूं कि हम भी 80वें पायदान पर पहुंच चुके हैं, 100 बहुत जल्दी हम पूरा कर पाए इस उम्मीद में। और फिर ये जो हमने पूरा का पूरा ये प्रयोग किया है, इसके भी अलग अलग डायमेंशंस हैं, किस तरह से हमने मीडिया के अलग अलग विषयों को लेकर के, अलग अलग क्षेत्रों के विद्वानों को लेकर के हमने किस तरह से ये प्रयोग किया, ये भी अपने आप में, मैं ये तो नहीं कहूंगा पहला प्रयोग है, लेकिन जिस तरह से कोविड के दौर में ये विकल्प का प्रयोग होना शुरू हुआ, उसमें कम्युनिकेशन टुडे ने कोशिश की कहीं अपनी एक पहचान बनाने की, कहीं इस आभासी मंच के माध्यम से देश विदेश के, हमने पाकिस्तान अफगानिस्तान आदि जो इवन बांग्लादेश आदि के एक्सपर्ट्स को भी यहाँ बुलाया, अमेरिका से भी हमारे एक मित्र जुड़े थे इसमें जो बोलते हैं हिंदुस्तान के ही हैं। तो इस तरह से हमने कोशिश की कि इसको हम एक बड़े प्लेटफॉर्म के ऊपर कहीं इसको प्रेजेंट हम कर पाए। जैसा डॉक्टर उषा ने आपको बताया, ये पूरी रिकॉर्डिंग हम कर रहे हैं और यूट्यूब के माध्यम से हम इसको जो भी इस भाषा को जानकार हैं, प्रतीकों को समझते हैं, वहां तक पहुंच सके। आइए, मैंने बहुत विस्तार से अपनी बात की, लेकिन ये विषय इस तरह का है कि इस पर आप घंटों बात करते रहे तो शायद खत्म नहीं होगा। 100 एपिसोड का कंटेंट अपने में बड़ा इंपॉर्टेंट है, लेकिन सबसे पहले मैं आमंत्रित करना चाहूंगा जैनेन्द्र सिंह जी को। श्री जैनेन्द्र जी से जब मैंने ये कल्पना मेरे मन में, मानवत सर एक सेकंड रोक रही हूँ बीच में, दयानंद जी आप अपना वीडियो बंद कर लीजिए बिकॉज ये स्क्रीन पर आ रहा है एंड पीपल आर टेक्स्टिंग देयर, तो प्लीज ऑफ कर लीजिए या तो आप रिलैक्स होके बैठ जाइए। दैट्स एक्चुअली ट्रबलिंग इन बिटवीन बिकॉज यू आर मूविंग नॉनस्टॉप, राइट? दैट्स अ हम्बल रिक्वेस्ट टू यू, आप या तो वीडियो बंद कर लीजिए आराम से सुन लीजिए, अदरवाइज आप बैठ जाइए प्लीज। जैनेन्द्र जी, जब मैंने इसकी परिकल्पना की थी तो सबसे पहला टेलीफोन मैंने जैनेन्द्र जी को किया था, मैंने कहा इस विषय पर मैं एक संवाद रखना चाहता हूँ, तो इस पूरा आयोजन की परिकल्पना में मुझे उनका विशेष सहयोग और मार्गदर्शन मिला। जैनेन्द्र जी से मेरा परिचय बहुत पुराना है, आकाशवाणी में जब ये सेवारत थे तब कई बार उनके कार्यालय में जाने का मौका मिला, और जयपुर में हमारे कुछ आयोजन जो थे यूनिसेफ के साथ हमने कुछ वो किए थे वर्कशॉप्स वगैरह विकास पत्रकारिता को लेकर के, उसमें भी इनकी सहभागिता और मार्गदर्शन मुझे मिलता रहा और फोन पे अक्सर बात होती रही। प्रसारण की दुनिया में इनका बहुत व्यापक अनुभव रहा, प्रसारण ही क्यों बल्कि नानाविध क्षेत्रों में प्रसारण के साथ साथ इनका थिएटर में, फिल्म्स में, न जाने कितने ऐसे एरियाज हैं, कमेंट्री में, उन सब में आपका एक बहुत बड़ा योगदान रहा, एक बहुत लंबी पारी आप खेल रहे हैं अलग अलग क्षेत्रों में। आकाशवाणी में रहते हुए तो कई तरह के प्रोग्राम्स बनाने का आपको अनुभव है, न जाने कितनी डॉक्यूमेंट्रीज, कितने फीचर्स आपने तैयार किए, आकाशवाणी के जो FM चैनल है चाहे वो रेनबो है या और जो वहाँ के चैनल है उनके साथ भी आपने कई पॉपुलर शोज जो है वो आपने किए। इसके अतिरिक्त देश के अनेक प्रमुख व्यक्तित्वों के साथ, चाहे वो प्रधानमंत्री हैं, राष्ट्रपति हैं, केंद्रीय मंत्री हैं, या देश के अलग अलग क्षेत्रों के विशेषज्ञ, साहित्यकार, संगीतकार, या यूं कहूं कि साहित्य, संस्कृति और अन्य क्षेत्रों के जो विशेषज्ञ हैं उनके साथ साक्षात्कार करने का, और जैनेन्द्र जी इस दृष्टि से सौभाग्यशाली हैं कि इन्होंने अनेक राष्ट्रीय अंतर्राष्ट्रीय जो घटनाएं हैं उनका आंखों देखा हाल सुनाया है, तो एक प्रकार से ये दृष्टा हैं। देश में अनेक ऐसी घटनाएं घटी हैं जो एक नए इतिहास का सृजन कर रही हैं। GST पार्लियामेंट में जिस समय मीटिंग हुई GST का, उसका आंखों देखा हाल सुनाना, न जाने कितने राष्ट्रमंडलीय एशियन खेल हुए जिनमें न जाने कितने रिकॉर्ड बने टूटे होंगे। तो कहने का मतलब यह है कि इतने सारे घटनाक्रम, पूर्व राष्ट्रपति, बहुत लोकप्रिय राष्ट्रपति कहूँ अब्दुल कलाम साहब, उनके जो अंतिम संस्कार की पूरी जो यात्रा थी उसका भी आपने आंखों देखा हाल सुनाया। तो वैसे मैं कितने नाम लूँ, बहुत लंबी सूची है, तो आपने इस प्रकार के जो ऐतिहासिक घटनाएं हैं उनका अपने आकाशवाणी के माध्यम से श्रोताओं को आंखों देखा हाल सुनाया। देश का दो महत्वपूर्ण पर्व, राष्ट्रीय पर्व 26 जनवरी और 15 अगस्त,
बरसों से इसका आंखों देखा हाल आप सुना रहे हैं और टेलीविजन के साथ भी आपका जुड़ाव रहा। टेलीविजन के कई सेंटर्स हैं, उस पर आपने लाइव शोज किए हैं, जालंधर में किए, लखनऊ में किए, शिमला में किए, डीडी भारती पे किए, और कुछ टेलीफिल्म्स हैं जिसमें आपने लीड रोल भी किए, और कुछ प्रमुख नाटक हैं। क्योंकि थोड़ी बहुत रुचि मेरी भी थिएटर में रही है, जब मैं सूची पढ़ रहा था तो उस समय के बहुत पॉपुलर जो हमारे प्लेस हुआ करते थे, राइटर्स हुआ करते थे, उनके साथ आपने काम किया, उनके नाटकों को आपने मंचित किया। टेलीफिल्म्स में जैसे यादों के चिराग, रक्षक, आसरा इत्यादि कुछ महत्वपूर्ण थे, आदर्श, यहां से यहां तक, ये कुछ इनकी प्रमुख टेलीफिल्म्स है जो डिफरेंट टीवी चैनल्स पर प्रसारित हुई। पंकज कपूर के साथ भी आपने काम किया, और जो प्रमुख नाटक थे, एक सपने की बात, सांप सीढ़ी, हतक, जिस लाहौर नहीं देखिया, है बदन, भूख लगी है, आदि कई ऐसे प्लेज हैं जिसमें आपने लीड रोल भी किया, और आकाशवाणी की अनेक कमेटियों के साथ आप जुड़े रहे। और सबसे महत्वपूर्ण बात आज के विषय से जो जुड़ती है, 2014 में जब से प्रधानमंत्री का ये मन की बात कार्यक्रम शुरू हुआ, तब से उसकी जो प्रोडक्शन टीम है, उसका जो रिसर्च और जो उसके साथ चीजें जुड़ी हुई हैं, उनके साथ आप अभी तक जुड़े हुए हैं। आकाशवाणी से एडीजी के रूप में आपकी सेवानिवृत्ति हुई, लेकिन उसके बाद भी आप इन सारी गतिविधियों के साथ उसी सक्रियता के साथ संबद्ध है। मैं अनुरोध करूंगा आदरणीय जैनेन्द्र जी से कि वो अपना वक्तव्य दें। जैनेन्द्र जी, बहुत बहुत आभार सर यहाँ इस ये अवसर देने के लिए, और जो विषय मेरे दिल के बहुत करीब है उस पर कुछ चर्चा करने के लिए। थोड़ा सा ये आपसे जानना चाहूंगा कि क्या समय की सीमा होगी, क्योंकि मेरी उत्कंठा भी है कि और लोगों को भी ज्यादा से ज्यादा सुना जाए, तो लगभग कितना समय आपकी अनुमति मिलेगी? सर 15 से 20 मिनट बात कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं, सभी वक्ताओं को हमने करीब यही समय दिया। वक्ताओं के अलावा भी बहुत सारे लोग हैं जिन्हें सुनने, हाँ इस बार तो अपना मैं कहना भूल गया था, इस बार काफी महत्वपूर्ण व्यक्ति हैं जी, हरियाणा इन्फॉर्मेशन कमीशन के डॉक्टर कुलबीर चितकारा जी हैं, और वो गुवाहाटी से मास्कॉम के हेड हैं, गोस्वामी जी कई मित्र हैं। मैं देख रहा था एक्चुअली जनसंचार के क्षेत्र से जुड़े हुए, चाहे वो शिक्षक हो, विद्यार्थी हो, प्रोफेसर हो, या बाला लखेंद्र जी BHU से जुड़े जी, तो दिलीप जी भी हैं, तो ऐसे बहुत सारे लोग हैं जिनको सुनने की उत्कंठा है दरअसल, क्योंकि ये मंच मिल गया है। परिचय तो थोड़ा लंबा था, लेकिन एक बात की अनुभूति हुई कि बहुत सारी चीजें हम खुद ही भूल जाते हैं कि हमने लाइफ में किया क्या है लेकिन आपके परिचय में मुझे फिर एक बार अतीत में जाने का मौका मिल गया कि अच्छा मैंने ये सब भी तो किया है। आमतौर पर वो चीजें बहुत ज्यादा याद नहीं रह पाती रोजमर्रा की जिंदगी में, लेकिन खैर मन की बात मेरा ये सौभाग्य है। मुझे लगता है कि मेरे ब्रॉडकास्टिंग करियर का या जनसंचार के क्षेत्र में जो मेरा काम रहा है, उसमें मेरे जीवन का सबसे बड़ा हिस्सा भी और सबसे महत्वपूर्ण फेज जो है मेरी ब्रॉडकास्टिंग करियर का, वो मन की बात से रहा है। तो इस रूप में उस 2014 से 3 अक्टूबर 2014 से जो एक यात्रा शुरू हुई, वो उस तभी से इससे मेरा जुड़ना हुआ, और आज तक एक भी ऐसा अंक नहीं रहा जिसके साथ मेरी कोई भूमिका ना रही हो, और उससे भी थोड़ा आगे चलकर उसके एक्सटेंशन कह लें, क्योंकि प्रधानमंत्री जी की इच्छा थी कि मन की बात में बहुत संक्षिप्त में बात अपनी कह पाते हैं, समय की सीमा होती है और विषय बहुत सारे होते हैं, और बहुत सारे लोगों के, देश भर से लोगों के सुझाव विचार आए होते हैं, तो उनकी इच्छा थी कि जिन विषयों पर मैं बात करता हूँ उसमें जो महत्वपूर्ण विषय को चुनकर, महत्वपूर्ण तो सभी हैं लेकिन उसमें से कुछ विषयों को चुनकर बाकी जो रविवार बचते हैं उन पर एक एक घंटे का टॉक शो या प्रोग्राम तैयार किया जाए जो रोचक भी हो लेकिन प्रेरक और सूचनाप्रद हो, और इस तरह से एक आखिरी रविवार को जब मन की बात का प्रसारण होता है उसके बाद अगले मन की बात से पहले के जितने रविवार होते हैं उन रविवार को उसी समय यानी 11 बजे का ही समय होता है, एक घंटे का शो जो है वो मैं 2014 से ही कर रहा हूँ। ये दिसंबर से शुरुआत हुई थी क्योंकि अक्टूबर में पहला एपिसोड गया, नवंबर में उनका उनकी ये सलाह मिली उनसे या निर्देश मिला कि इस तरह का एक कार्यक्रम हो, और वो 21 दिसंबर को पहली बार वो प्रसारित हुआ। पोस्ट बॉक्स नंबर 111 उसका नाम है, ये नाम भी उन्हीं का दिया हुआ है, और इस नाम का एक्चुअल पोस्ट बॉक्स है जो पोस्टल डिपार्टमेंट ने दिया हुआ है कि अगर कोई पोस्ट बॉक्स नंबर 111 नई दिल्ली, सिर्फ इतने
लिख कर इतना भी अगर कोई अपनी कोई भेजना चाहता है कोई चिट्ठी या कोई भी सुझाव या कोई भी चीज, तो वो सही जगह पहुंच जाती है। तो ये एक शुरुआत रही जिससे मैं जुड़ा रहा शुरू से। मन की बात, जैसे आपने प्रोफेसर साहब बताया कि माननीय प्रधानमंत्री महोदय ने गुजरात के अपने संदर्भों को लेकर जो बात कही कि प्रधानमंत्री के रूप में जो उनकी सीमाएं बन गई एक मजबूरी के रूप में, कि वो जनता से सीधे व्यक्तिगत तौर पर जुड़ने की जुड़ने में थोड़ी बहुत सारी बाधाएं ऐसी खड़ी हुई जो उनके जहां वो भी बेबस हैं, एक तो ये बात थी। दूसरा ये था कि रेडियो क्यों चुना उन्होंने, ये भी महत्वपूर्ण था क्योंकि जनता से संवाद करना है और जनता से संवाद करने के बहुत सारे माध्यम और हो सकते थे, और रेडियो कहीं ना कहीं पृष्ठभूमि में जाता हुआ लोगों को लग रहा था कि अब रेडियो के श्रोता कम होते जा रहे, रेडियो की पहुंच कम होती जा रही, रेडियो का प्रभाव कम होता जा रहा है, इस तरह की बहुत सारी बातें होती रही। व्यक्तिगत तौर पर मैं ये नहीं मानता, मैं मानता हूं कि रेडियो एज ए मीडियम एक माध्यम के रूप में बहुत ही सशक्त, बहुत ही खूबसूरत, बहुत ही सहज और सरल माध्यम है जिसकी उपयोगिता कभी कम नहीं हो सकती, लेकिन हम उसको किस तरह से इस्तेमाल कर रहे हैं इससे उसके प्रभाव या उसकी लोकप्रियता पर असर पड़ता है, और उस मामले में हमें बहुत कुछ करने की आवश्यकता थी है। लेकिन प्रधानमंत्री जी ने जब ये बात सोची कि प्रधानमंत्री के रूप में जो उनकी जनता के साथ जुड़ने की और आम जन के साथ जुड़ने की जो संभावनाएं हैं, जो बाधाएं हैं, उनको किस तरह से दूर किया जाए, तो ये माध्यम रेडियो का ही उन्होंने क्यों चुना, इसका भी उन्होंने एक बार अपने मन की बात में ही जिक्र किया था, क्योंकि ये उत्कंठा सबको रहती थी कि रेडियो ही क्यों, टेलीविजन भी है, सोशल मीडिया के प्लेटफॉर्म्स हैं, बहुत सारे ऐसे माध्यम हैं जो आज ये माना जाता है कि शायद उनकी पहुंच ज्यादा हो या उनकी लोकप्रियता ज्यादा हो। प्रधानमंत्री जी ने एक एपिसोड में इस बात पर चर्चा की थी विस्तार से, और वो उसमें उन्होंने ये कहा था कि जब वो संघ का कार्य करते थे, प्रचारक के रूप में काम करते थे, तो उस दौर में हिमाचल प्रदेश में उनका उनका कार्यक्षेत्र था एक समय में, और वहां जब वो अपने साथियों के साथ गाड़ी में जा रहे थे तो एक बहुत ही सुनसान जगह पर, पहाड़ों पर जो जिस तरह के रोड होते हैं, कॉर्नर्स होते हैं, मोड़ होते हैं, तो ऐसी किसी एक मोड़ पर एक छोटी सी गुमती में एक व्यक्ति बैठा हुआ था, चाय बेचने का काम करता था वो, चाय बिस्किट छोटे छोटे, तो इन लोगों की आवश्यकता चाय की हुई तो ये लोग वहां रुक गए, गाड़ी रोकी और उनसे कहा कि चाय पिलाइए आप हमें। तो दुकानदार ने जो गाँव में ही रहते थे पास के, उन्होंने कहा, अपना मर्तमान था एक कांच का, उसमें से मर्तमान उन्होंने आगे किया और उन्होंने कहा कि नहीं, पहले आप ये लड्डू खाइए। तो उन्होंने कहा, लड्डू किस खुशी का मौका है, कोई सूचना है, क्या है, किस वजह से आप लड्डू खिला रहे? तो उन्होंने कहा, नहीं, मेरे घर परिवार की बात नहीं, पूरे देश के लिए बड़े गर्व की बात है, आज हम सबका सिर ऊंचा हुआ है और ऐसी खबर मुझे मिली है। तो उन्होंने पूछा कि क्या खबर मिली आपको? तो उस दुकानदार ने, ग्रामवासी ने ये बताया कि आज भारत जो है, जो परमाणु परीक्षण किया है भारत ने, वो उसमें उसको सफलता मिली है। ये बड़ी उनको हैरानी हुई मोदी जी को कि एक इतने सुदूरवर्ती इलाके में, पहाड़ी क्षेत्र में एक व्यक्ति गुमटी में बैठ के चाय बेचता है, आसपास कोई और आबादी नहीं है, वो दूर से गांव से पैदल आता है, शाम को जाता है, और यहाँ बैठे बैठे उसको ये खबर, और उसी दिन की बात है, ये जो परीक्षण सफल हुआ था वो उसी तारीख को हुआ था। तो उन्होंने पूछा कि भाई आपको ये चीज कैसे पता चली कि ऐसा परमाणु परीक्षण जो है सफल रहा है भारत का? तो उस व्यक्ति ने इशारा किया कि एक कोने में उसके रेडियो ट्रांजिस्टर रखा हुआ था, उसने कहा मैं ये मेरा यहाँ, मैं अकेला होता हूँ, अगर कोई ग्राहक नहीं है तो ये ट्रांजिस्टर, ये रेडियो ही मेरा साथी रहता है और मैं इस पर समाचार भी सुनता हूँ, चलना शुरू होता है और शाम तक जब तक मैं यहाँ होता हूँ मेरे साथ ही रेडियो रहता है और मैंने इसी में समाचारों में सुना। तब एक ऐसा नहीं है कि उसी समय एहसास हुआ, लेकिन ये एहसास तो था, लेकिन उनके एहसास को और बल मिला कि रेडियो एक ऐसा माध्यम हो सकता है जिसको हम अगर संचार का जरिया बनाएं, लोगों से जुड़ने का जरिया बनाएं, या जो कहीं कुछ गैप है प्रधानमंत्री के दायित्वों के साथ जुड़ने की वजह से, तो उस गैप को, उसको एक सेतु के रूप में रेडियो का इस्तेमाल हो सकता है, क्योंकि आम से आम व्यक्ति तक उसकी पहुंच होती है। अच्छा, उसके साथ एक और अच्छी बात हुई कि रेडियो पर प्रसारण होता है, रेडियो उसकी पूरी जिम्मेदारी निभाता है, लेकिन उसके साथ साथ फिर बाकी चैनल, स्वाभाविक सी रूप है कि प्रधानमंत्री के मन की बात है तो वो टेलीविजन चैनल्स हैं, दूरदर्शन तो है ही, लेकिन बाकी सारे जो प्राइवेट निजी क्षेत्र के टेलीविजन चैनल्स हैं, रेडियो चैनल्स हैं, सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स हैं, गैर सरकारी जो प्लेटफॉर्म्स हैं बहुत सारे ऐसे, जो पार्टी से हों, संगठन से हों, जिस तरह के भी, तो उन सब पर इसका प्रसारण होता है। तो इसकी रीच जो है वो कमाल की है, बहुत मतलब एक कहना चाहिए कि बिल्कुल एंड तक, अंतिम जन तक ये मन की बात जो है पहुंचती, फिर उसके बाद चर्चाएं होती है, उस पर डिस्कशंस होती हैं, ये सब है। लेकिन मन की बात की एक यात्रा जब 3 अक्टूबर को शुरू हुई 2014 में, उसके बाद की यात्रा को भी देखना
और उसको एनालाइज करना अपने आप में बहुत रोचक है, क्योंकि देखिए मेरा ये मानना है, मैं व्यक्तिगत तौर पर ये मेरी अपनी राय है या सोच है, प्रधानमंत्री जी ने उस समय 2014 में शुरुआत की तो उस समय जो भी सोचकर किया वो चीजें हमारे सामने हैं, लेकिन मन की बात धीरे धीरे विकसित हुआ है, डेवलप हुआ है, उसका स्वरूप विकसित हुआ, उसका फॉर्मेट विकसित हुआ। विकसित होने का मतलब कि उसमें परिवर्तन होते रहे आवश्यकता अनुसार, समय के अनुसार, और उसमें अलग अलग चीजें इस रूप में जुड़ती रही। तो मुझे ये लगता है कि एक कम्युनिकेटर के रूप में प्रधानमंत्री जी ने बड़े सजग भाव से, चैतन्य भाव से इस बात को हमेशा इस पर चिंतन किया कि वो और नया क्या करें और नया कैसे करें, ताकि इस कार्यक्रम की प्रति रोचकता, इसकी उपयोगिता और इसके प्रति जो आकर्षण है वो लोगों का बना रहे। और इसलिए मैंने ये महसूस किया है कि शुरुआत में जो संवाद उन्होंने शुरू किया उसमें धीरे धीरे बहुत सारी नई चीजें जुड़ती चली गई। पहले लोगों के साथ चिट्ठियों के माध्यम से वे जुड़ते रहे, उसके बाद माई गॉव पर, फिर डिजिटल प्लेटफॉर्म पर, फिर रिकॉर्डिंग्स के जरिए, फिर ऑडियो पार्टिसिपेशन, और उसके बाद लोगों से वो धीरे धीरे उन्होंने सुझाव मंगाना भी शुरू किया कि अगले मन की बात में मैं क्या बात करूं, आप बताएं। दरअसल ये जो यात्रा यहाँ तक पहुंची, प्रधानमंत्री जी ने अपने समय एपिसोड में इस बात को कहा भी कि दरअसल अब ये मेरे मन की बात नहीं है, ये देश के करोड़ों लोगों के मन की बात है, और मेरी सिर्फ मेरी भाषा है, मेरी जुबान है, मेरा स्वर है, लेकिन ये बात जो मैं करता हूँ, मन की बात, ये देशवासियों के मन की बात है। और इसीलिए अब आप देखें कि मुझे ये भी बड़ा, जैसे उन्होंने कहा कि वो बहुत भावुक हो जाते हैं, कई बार मैं भी, क्योंकि जो चिट्ठियां आती हैं आकाशवाणी में पहुंचती हैं, हजारों की संख्या में पहुंचती रही हैं, उन चिट्ठियों में आप पढ़ें तो मुझे लगता है कि एक ट्रस्ट, एक विश्वास उस व्यक्ति के प्रति जो प्रधानमंत्री तो है लेकिन वो मन की बात में प्रधानमंत्री के रूप में बात नहीं कर रहा है, वो एक मित्र के रूप में बात कर रहा है, वो एक शुभचिंतक के रूप में बात कर रहे हैं, वो एक प्रेरक के रूप में बात कर रहे हैं, और ऐसा व्यक्ति संवाद कर रहा है जिसके प्रति लोगों के मन में बहुत भरोसा है, उनको ये विश्वास है कि उनकी ये बात, बड़ी छोटी छोटी पारिवारिक बातें भी लोग लिखकर भेजते हैं कि मेरे परिवार में मेरी ये समस्या है, मेरे साथ ये बीमारी है, मेरे साथ, मैं हैरान होता हूँ कि लोगों को ये भरोसा और ये विश्वास कितना प्रगाढ़ है उनका कि ये बात उनको अगर वो लिखते हैं, प्रधानमंत्री को भेजते हैं, तो उनकी तकलीफ दूर हो जाएगी, उनकी ये परेशानी दूर हो जाएगी। ये ट्रस्ट बिल्ड किया है मन की बात के माध्यम से प्रधानमंत्री ने देश के लोगों के साथ, ये अपने आप में बहुत बड़ी बात है। और इतने वर्षों की इस यात्रा में, लगभग 9 वर्ष, बीच में जब 2019 में आम चुनाव होने थे तो कोड ऑफ कंडक्ट, जो मॉडल कोड ऑफ कंडक्ट लागू होता है उसकी वजह से कुछ महीने इसका प्रसारण नहीं हुआ था, लेकिन उसके बाद जो सीजन 2 शुरू हुआ, जब ये इलेक्शन का दौर खत्म हो चुका था और दोबारा प्रधानमंत्री का दायित्व मिला उन्हें, उसके बाद जो यात्रा शुरू रही उसमें धीरे धीरे जिस तरह से लोगों का जुड़ाव, मतलब सागर मुले यहाँ पर बैठे हुए हैं हमारे साथ, ऐसे सैकड़ों युवा हैं, सागर मुले गोवा में बहुत सुदूरवर्ती, ये भी नहीं कि पणजी में रहते, मेरा ख्याल है कहीं गांव में सागर रहते हैं, और आज हम उनकी कार्वी कला को जानते हैं तो सिर्फ मन की बात की वजह से जानते हैं। आज हम लाचित बोरफुकन को जानते हैं, जो आसाम के 400 वर्ष पहले उन्होंने गुवाहाटी को मुगलों से आजाद कराया था, तो हम मन की बात की वजह से जानते हैं। ऐसे आपको असंख्य उदाहरण मिलेंगे जो मन की बात के माध्यम से लोगों तक वो बातें पहुंची हैं। मैं तो हैरान होता हूं कि मैं अपने देश को पहले हमें जा ही नहीं सका, क्योंकि मेरे पास कोई माध्यम नहीं था। मन की बात के माध्यम से मैंने अपने देश को, देश के लोगों को, देश के अंदर जो पॉजिटिविटी है, देश के अंदर जो हमारी विरासत है, और जो वो वैसा कुछ जो बाकी लोगों को प्रेरित कर सके, वो सब चीजें मुझे इसके माध्यम से मिली है। मैं चूंकि ज्यादा गहरे से जुड़ा रहा हूँ, क्योंकि मन की बात पर आधारित सीरीज करता हूँ, तो मैं उसको बहुत विस्तार से उसको पढ़ता हूँ, समझता हूँ, उसके बारे में लोगों से चर्चा करता हूँ, लोगों को ढूंढता हूँ। अब आप देखें कि 703 वर्ष पहले हुगली में जब कुंभ हुआ करता था, और जब विदेशी आक्रांता वहां आने लगे तो उन्होंने उसको, वहां के मंदिर तोड़ दिए, वहां के घाटों को तोड़ दिया और वो परंपरा बंद करवा दी वहां पर, लेकिन दोबारा बोस्टन में रहने वाले दंपत्ति ने उसकी शुरुआत करवाई। हुगली की, हुगली में एक गांव है छोटा सा, वहां पर ये मेला लगता था कुंभ का, तो हमने उनसे भी बात की। इस तरह के लोगों से जब बात की तो हमें लगता है कि कितना कुछ है इस देश के बारे में जो हमें जानने की जरूरत है, जो हमें समझने की जरूरत है। तो एक तरफ तो प्रधानमंत्री जी कहते हैं कि उनको मन की बात ने बहुत एनरिच किया, समृद्ध किया, लोगों की भावनाओं, संवेदनाओं के साथ जोड़ा। गैर राजनीतिक, आज तक कोई राजनीति को लेकर एक चर्चा नहीं उन्होंने की, और इसीलिए आज तक कभी चाहे कोई भी कितना भी बड़ा उनका कोई आलोचक हो, लेकिन मन की बात को लेकर आज तक किसी ने कोई ऐसी
कोई आलोचना का स्वर नहीं सुनाई दिया जिसका कोई आधार हो। तो ये बात भी उन्होंने सुनिश्चित किया कि कोई भी ऐसा विषय जिस पर किसी तरह का विवाद होने की आशंका या संभावना भी हो सकती हो, दूर दूर तक ऐसे किसी विषय को उन्होंने टच नहीं किया। सिर्फ और सिर्फ राष्ट्र निर्माण, समाज का उत्थान, व्यक्ति का उत्थान, इस रूप में और जो सकारात्मकता है हमारे देश में, हमारे समाज में, उस सकारात्मकता को लोगों तक पहुंचाने की कोशिश। मन की बात में प्रधानमंत्री जी ने स्वयं कहा कि ये पॉजिटिविटी का एक सेलिब्रेशन है, समा एपिसोड जो है, जो देश में सकारात्मकता है। और सकारात्मकता भी ऐसी छोटी छोटी जगहों पर जो बहुत सीमित दायरे में काम कर रहे हैं, जिनको किसी तरह के प्रचार प्रसार की आवश्यकता नहीं, ना उनकी इच्छा है। वो कोई एक टीचर अगर रिटायर होता है तो वो अपनी पूरी की पूरी जो पेंशन के पैसे जो उसको मिले होते हैं, वो सारे का पैसा जो है गांव में लाइब्रेरी बनाने में लगा देता है, गांव में स्वच्छता के लिए लगा देता है। ऐसे ऐसे उदाहरण जो बहुत साधारण परिवारों से हैं, ऐसे ऐसे उदाहरण जो पॉन्डमैन के नाम पे तंवर है, रामवीर तंवर, जिनके बारे में मैंने कुछ दिन पहले ही चर्चा की। एक ऐसा युवा रामपुर के एक छोटे से गांव में, सलमान नाम है जिनका, और मतलब मैं उत्साह देखता हूँ किस तरह का मन की बात को लेकर पैदा हुआ, लोगों में ऊर्जा पैदा हुई, एक नई ऊर्जा मिली। सलमान चूंकि उस क्षेत्र में पोलियो से ग्रस्त बहुत सारे लोग हैं और युवा खासतौर पर हैं, तो कोई काम धाम नहीं कर सकते थे, तो ऐसे में उन्होंने डिटर्जेंट बनाने का काम शुरू किया, छोटा सा एक कमरे में किसी तरह से, बहुत सीमित दायरे में। और प्रधानमंत्री जी को ये बात पता लगी और उन्होंने ये तय किया सलमान ने कि इस काम के लिए जो भी जिनको भी वो रखेंगे साथ में भविष्य में, वो सभी ऐसे ही होंगे जो दिव्यांग होंगे, मतलब जो जिनको पोलियो की वजह से जो चलने फिरने में सक्षम नहीं है। तो इस वजह से वहां पर उनके यहाँ दूर दूर से ऐसे व्यक्ति जुड़ने शुरू हो गए, उनकी मार्केटिंग होने लगी, उनका सामान बिकने लगा। सलमान से जब मैंने बात की तो सलमान से फोन पर ही बात करने के लिए, क्योंकि रामपुर दिल्ली से दूर है थोड़ा, 200 किलोमीटर लगभग पड़ता है, तो वो इतने उत्साहित थे कि बोले कि नहीं, मैं दिल्ली आऊंगा, आकाशवाणी के स्टूडियो में आऊंगा और वहीं आपसे बात करूंगा। और वो पूरी टीम उनकी आई गाड़ी में भर के, 8-10 लोग। तो ये उत्साह जो मैं देखता हूँ, अभी पिछले दिनों आपने सुना होगा भिवानी के पास एक गांव में, करीब 25-26 किलोमीटर दूर एक गांव है, गांव में एक संस्था है युवाओं की, उन्होंने वहां अपनी सफाई का काम शुरू किया, धीरे धीरे वो भिवानी शहर तक पहुंच गए सफाई करने के लिए और इस तरह से। तो वहां जब उनसे मैंने बात की, प्रधानमंत्री जी ने उनका जिक्र किया, जब मैंने उनसे बात की तो वो पूरी की पूरी टीम 12 लोगों की दिल्ली पहुंच गई कि हम आके बात करेंगे। जिस तरह से आपने सेल्फी विद डॉटर के बात की सुनील जागला ने, जिंद में एक गांव है जिसके वो सरपंच थे उस समय, और उन्होंने सेल्फी विद डॉटर की शुरुआत की। और ये जब सूचना यहां पहुंची और मन की बात में उसका जिक्र हुआ जब प्रधानमंत्री जी द्वारा, तब भी हमने उनको बुलाकर बात की थी और वो यहाँ आए थे। वो इस तरह की चीजों से मुझे लगता है कि जो ऊर्जा मिलती है जो काम कर रहे हैं लोग, उनको इससे, एक तो उनको लगता है कि इससे बड़ा और सम्मान की आवश्यकता कि प्रधानमंत्री जी अपने मन की बात में, जो इतना लोकप्रिय है कार्यक्रम, जो देश में ही नहीं दुनिया भर में उसको सुना जाता है, 11 विदेशी भाषाएं हैं जिसमें इसका प्रसारण होता है, 22 भारतीय भाषाएं, 29 बोलियां हैं, इन सब में इसका प्रसारण होता है, तो कितनी लोकप्रियता इसकी होती होगी, कहां कहां तक ये चीजें पहुंचती हैं। तो अपने आप में ये बहुत बड़ा एक बहुत सशक्त प्लेटफॉर्म रहा है। इसमें अभी मैंने हाल में, बल्कि आज ही ये कार्यक्रम इस समय बल्कि प्रसारित भी हो रहा है, एक असिस्टेंट प्रोफेसर हैं चंडीगढ़ में एक केसरी कॉलेज में, उन्होंने PhD की अपनी डिग्री इसी विषय को लेकर, मन की बात पर ही सर्वे एक रिसर्च किया उन्होंने और उस पर उनको PhD की डिग्री मिली है चितकारा यूनिवर्सिटी से। उसमें उत्तर भारत के लगभग 12 राज्यों को उन्होंने शामिल किया और उस 12 राज्यों में अपने सैंपल्स के जरिए, क्वेश्चनर के जरिए उन्होंने जो डेटा कलेक्ट किया और उस पर जो एनालाइज किया, रिसर्च किया, उसमें इतनी महत्वपूर्ण चीजें निकल कर आई हैं, इतनी महत्वपूर्ण जानकारियां निकल कर आई हैं जो शायद आमतौर पर हम पहले उनसे उन चीजों से जुड़ नहीं पाते हैं। अब इसमें चाहे स्वदेशी आंदोलन या वोकल फॉर लोकल की बात हो, स्वच्छता की बात तो शुरू से वो करते रहे और स्वच्छता की इस चर्चा को उन्होंने कभी भी ठंडा नहीं होने दिया, किसी भी स्तर पर किसी भी समय इस बात को हमेशा उन्होंने प्रोत्साहित किया। बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ आंदोलन की, अभियान की शुरुआत पानीपत से जब उन्होंने की थी, उसके बाद से अक्सर उन्होंने इन बातों को चर्चा में अपने रखा। वो उनकी एक शैली है, एक सोच को वो कभी इस तरह से प्रस्तुत करने के या प्रेजेंट करने के बाद उसको छोड़ नहीं देते हैं कि वो डेड हो जाए, खत्म हो जाए, धीरे धीरे अपने आप ही वो उसका असर हल्का होता जाए। बार बार उन चीजों को, मुझे ऐसा लगता है कि बार बार उन चीजों को वो हमें याद दिलाते रहते हैं, चाहे वो पर्यावरण को लेकर हो, स्वच्छता, जल का संरक्षण हो, वोकल फॉर खादी के बारे में जैसे आप सब लोग जानते हैं जिसका उन्होंने जिक्र भी किया था, युवाओं को लेकर बहुत बार उन्होंने बहुत सकारात्मक चीजें हमेशा कही हैं। एक
परीक्षा पे चर्चा का सूत्र भी कहीं मन की बात से निकला था, क्योंकि एग्जाम को लेकर जो दबाव और तनाव बच्चों में रहता था, बच्चों के साथ साथ जो परिवार में तनाव रहता था, उस तनाव को कम करने के लिए उन्होंने परीक्षा के दिनों में आमतौर पर फरवरी के महीने में इस बात की उन्होंने हमेशा चर्चा की, और परीक्षा को पर्व की तरह मानने का और मनाने का और उसको अपनाने का उन्होंने एक संदेश दिया इसके माध्यम से। और उसके बाद परीक्षा पे चर्चा की विधिवत उन्होंने हर साल बच्चों के साथ और अभिभावकों के साथ या अध्यापकों के साथ मिलकर उसकी शुरुआत की। तो इस तरह के बहुत सारे महत्वपूर्ण विषयों को उन्होंने चुना, और चुनने के साथ साथ उसको इस ढंग से उन्होंने रखा तथ्यों के साथ और अपने अपने जो एक उनकी विशिष्ट शैली है उसके साथ। एक बड़ी छोटी सी बात है, लेकिन मुझे किसी ने कोई चिट्ठी लिखी थी लोगों किसी ने यहाँ के लिए, और उन्होंने लिखा था कि जब प्रधानमंत्री जी एड्रेस करना शुरू करते हैं, मेरे प्यारे देशवासियों, मैं इतना सुनते ही जैसे मुझे लगता है कि वो मेरे सामने बैठे हुए हैं और मेरे से ही बात कर रहे हैं, क्योंकि ये संवाद की उनकी जो शैली है वो अपने आप में इतनी सुंदर है, सहज है, सरल है, कहीं उसमें कोई बनावटीपन वाली स्थिति नहीं है, कहीं कोई उसमें ऐसा नहीं दिखता, एहसास ही नहीं होता, आपको अनुभव ही नहीं होगा कि कुछ ऐसी अनुभूति हो कि ये कुछ बीच में दीवार है इस संवाद के बीच में। और इसीलिए मुझे ये हमेशा लगता है कि एक बहुत सार्थक संवाद है, निरंतरता इसकी हमेशा बनी रही है, जैसे कि प्रोफेसर साहब ने कहा कि इस तरह का कोई इतिहास में दूसरा उदाहरण नहीं मिलता, और जो प्रसारण पहले हुए भी हैं उनकी सीमाएं बहुत रही हैं, वो उनके राजनीतिक कारण या उनके प्रशासनिक व्यवस्थाओं को लेकर जो प्रसारण है, यहाँ बिल्कुल गैर राजनीतिक रूप से सिर्फ और सिर्फ सामाजिक उत्थान के लिए, चिंतन के लिए, नवजागरण के लिए उन्होंने एक दिशा दी इसको। एक चीज मुझे और बहुत महत्वपूर्ण लगती है, और वो मैं पहले से इस कमी को महसूस करता रहा था, कि हमारे समाज में धार्मिक नेता हैं, राजनीतिक नेता हैं, अलग अलग इस तरह के नेतृत्व हैं, बुद्धिजीवी क्षेत्र में भी अगर हम कहें तो उसमें भी नेतृत्व है इस तरह का, लेकिन एक समय था जैसे गांधी जी थे, गांधी जी ने सबसे पहले सामाजिक उत्थान को एक प्रमुखता दी, सामाजिक रूप से नेतृत्व दिया उन्होंने, उनके लिए हमेशा राजनीति सामाजिक नेतृत्व के बाद उसकी आवश्यकता थी। उसके बाद परिस्थितियां ऐसी रही हैं कि कोई ऐसा नेतृत्व हमें नहीं मिला जो सामाजिक जीवन में हम सबको आगे बढ़ने के लिए, दिशा देने के लिए प्रेरित कर सके कि हमें किस दिशा में किस ढंग से आगे बढ़ना है। धार्मिक नेतृत्व तो बहुत ज्यादा है और उस तरह के चिंतन भी बहुत ज्यादा है, लेकिन सामाजिक स्तर पर उस कमी को मन की बात ने पूरा किया। उस कमी में हमें एक जिम्मेदारी का एहसास भी कराया, उस कमी को भरते हुए एक नागरिक के तौर पर, एक इंसान के तौर पर हमारी क्या जिम्मेदारियां, हमारे क्या दायित्व हैं समाज के लिए, राष्ट्र के लिए, राष्ट्र प्रथम की सोच को उन्होंने सामने रखा, राष्ट्र के लिए हम क्या अपनी जगह कर सकते हैं ये चिंतन उन्होंने सामने रखा। एक छोटी छोटी बातें, दिवाली के दिन अगर हम मिट्टी का दिया जलाएं तो उससे कितना बड़ा फर्क पड़ता है, इस बात के लिए हमें उन्होंने चिताया, जगाया। ये सबको मालूम है ये चीजें, लेकिन मालूम होते हुए भी हम नहीं करते हैं। स्वच्छता हम सबको मालूम है फिर भी हम नहीं करते हैं, ट्रैफिक के नियमों का पालन करना चाहिए फिर भी हम नहीं करते हैं। इन बातों को उन्होंने बार बार हमारे सामने रखा, क्योंकि ये हमारे लिए जरूरी है। हम अगर इन चीजों के लिए लेकर लापरवाही करते हैं तो अपने जीवन को तो खतरे में डालते हैं, देश के ऊपर उसका दुष्प्रभाव पड़ता है इन चीजों का। अगर हम अपने को फिट नहीं रखते हैं, फिटनेस के चीजों को हम नहीं अपनाते हैं, योग नहीं अपनाते हैं, तो अगर हम अपने स्वास्थ्य को लेकर कंप्रोमाइज करते हैं तो इसका असर देश की अर्थव्यवस्था पर पड़ता है, उसके विकास पर पड़ता है। तो आपके इस, हमें लगता है, लोग कहते थे कि ठीक है अरे मैं बीमार पड़ता हूं तो मेरे ऊपर असर होता है, लेकिन ये असर कितना दूरगामी है। इस बात को लेकर उन्होंने हमें जागरूक किया, हमें चिताया उन्होंने, और एक जिम्मेदारी का एहसास हमें कराया, और देश के सामने जो बड़ी चैलेंजेस हैं, चुनौतियां हैं, उनको भी समय समय पर हमारे सामने उन्होंने रखा, इस सोच के साथ कि हम उस दिशा में अपने को एक जिम्मेदार नागरिक के रूप में अपनी सकारात्मक भूमिका निभाएं। और उस भूमिका में मुझे लगता है कि इसका असर जो मैंने देखा है, आकलन किया है, जो रिसर्च पेपर्स हैं, बहुत से लोगों ने अलग अलग एस्पेक्ट पे इसके रिसर्च किया है, उसको लेकर मैं बड़ी, मुझे उम्मीद बनती है कि ये एक अनूठा प्रयास है और बहुत सफल प्रयास है, जो अभी आगे चलेगा ही चलेगा, कब तक चलेगा ईश्वर चाहे, ईश्वर की इच्छा होगी तो ये इस रूप में समाज को मार्गदर्शन हमेशा मिलता रहेगा, मुझे आशा है। और समय थोड़ा सा मुझे एहसास नहीं रहा, काफी चीजें बोलने को है मन की बात को लेकर, लेकिन फिर भी मैं अपनी बात को यहीं विराम दूंगा, बहुत कुछ सुनना है अभी आप सभी से। धन्यवाद सर जी, बहुत बहुत आभार भाई जिनेन्द्र जी, आपने बहुत ही आत्मीयता के साथ मन की बात
कार्यक्रम से जो आपका जुड़ाव रहा लगभग एक दशक का, उसको यहाँ बड़े प्रभावी ढंग से हमारे सामने प्रस्तुत किया। वस्तुतः आपका ये कथन बिल्कुल सही है कि इस 9 वर्ष की यात्रा में प्रधानमंत्री ने देश के करोड़ों लोगों के मन की बात कही है और एक विश्वास उन्होंने स्थापित किया है और एक मित्रवत व्यवहार और इसकी झलक, क्योंकि कई प्लेटफॉर्म्स पे यह है और जब प्रधानमंत्री बात करते हैं तो उनकी वो बातचीत की जो तस्वीर दिखाई जाती है जब हम यूट्यूब पे या टेलीविजन पे इसको देखते हैं, क्योंकि ये कार्यक्रम ऑल इंडिया रेडियो के सभी नेटवर्क पे और दूरदर्शन के सारे चैनल्स पे, इवन प्राइवेट चैनल्स पे भी दिखाया जाता है, तो किस तरह से वो एक टेलीफोन उनके चेहरे की मुस्कुराहट या किस तरह से भाव विहल होते हैं, निश्चय ही प्रधानमंत्री का ये जो मित्रवत व्यवहार है देशवासियों के साथ, उनका ये कथन बिल्कुल सही है कि ये सेलिब्रेशन ऑफ पॉजिटिविटी बन गया। आपने जिस शोध ग्रंथ का उल्लेख किया उसके साथ मेरा भी जुड़ाव रहा, उस कैंडिडेट या शोधार्थी का एग्जामिनर मैं ही था, पीएचडी वाइवा मैंने ही लिया और हमारे मित्र डॉक्टर आशुतोष मिश्रा की वो विद्यार्थी थी जी, मैंने जी। अभी कॉल भी किया उनको यदि वो ज्वाइन कर सके, मैसेज भी भेजा है लेकिन वो बात हो नहीं पाई मेरी। इस समय वो अपना कार्यक्रम सुन रही होंगी डॉक्टर साहब, इस समय अच्छा, उनका कार्यक्रम प्रसारित हो रहा है 11 से 12 के बीच में। अच्छा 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 ओके, तो फिर देखते हैं यदि 12 बजे बाद वो पॉसिबल है और जुड़ जाती हैं जी, तो बढ़िया है, उनके भी कुछ अनुभव रिसर्च के अपन सुन सकते हैं। चलिए, इस कार्यक्रम में बहुत लोगों को जोड़ा, ये भी हमारे लिए एक खुशी की बात है। अब मैं आमंत्रित करता हूँ डॉक्टर सुरेश वर्मा जी को, हमारे बहुत पुराने मित्र और कई सेमिनार्स में उनका सहयोग सानिध्य मुझे मिलता रहा, विशेषकर माउंट आबू में प्रजापति ईश्वरी ब्रह्म कुमारी विश्वविद्यालय के अनेक आयोजनों में मुझे उनके साथ मंच शेयर करने का मौका मिला और जयपुर भी हमारे कई आयोजनों में उनकी उपस्थिति रही है। डॉक्टर सुरेश वर्मा मूलतः है सामुदायिक विकास संचार के क्षेत्र में लगभग 3 दशक से अधिक समय से कार्य कर रहे हैं। वो एक प्रसारक के रूप में, लेखक के रूप में, शोधार्थी के रूप में, प्रशिक्षक के रूप में, मीडिया शिक्षक के रूप में अपनी इन्होंने विशेष पहचान बनाई है। डॉक्टर सुरेश वर्मा ने पार्टिसिपेटरी कम्युनिकेशन, प्रोडक्शन ऑफ क्रिएटिव मटेरियल्स, रिसर्च और ट्रेनिंग ऑफ कम्युनिकेशन इत्यादि क्षेत्रों में भी विशेष कार्य किया है। ऑल इंडिया रेडियो में प्रोग्राम एग्जीक्यूटिव के रूप में लगभग 15 वर्ष तक आपने काम किया और उसके बाद आप पिछले 17-18 वर्षों से 2 दशक से लगभग आप जामिया मिलिया इस्लामिया यूनिवर्सिटी में अध्यापन कार्य कर रहे हैं और प्रोग्राम प्रोडक्शन, कम्युनिटी रेडियो इत्यादि का संचालन आप वहां कर रहे हैं। IIT खड़गपुर, IIT दिल्ली इत्यादि प्रतिष्ठित संस्थानों से भी आप प्रशिक्षित हो चुके हैं और मास कम्युनिकेशन, इकोनॉमिक्स और एजुकेशन 3 विषयों में आपने मास्टर्स डिग्री प्रथम श्रेणी से उत्तीर्ण की है और मीडिया साइकोलॉजी में आपने अपना PhD की उपाधि प्राप्त की है। आप इलेक्ट्रॉनिक मीडिया, रेडियो प्रोडक्शन, स्क्रिप्ट राइटिंग, कम्युनिकेशन साइंस आदि एरियाज में जामिया मिलिया मास कम्युनिकेशन रिसर्च सेंटर में अध्यापन करते रहे हैं। इन्होंने डॉक्यूमेंट्री फिल्म्स, लाइव TV प्रोग्राम्स और प्रिंट मीडिया इत्यादि में राइटर, प्रेजेंटर, एडिटर के रूप में भी काम किया है। आपने देश के अनेक प्रमुख केंद्रों में और इसी के साथ साथ स्टाफ ट्रेनिंग इंस्टीट्यूट न्यू दिल्ली से भी ब्रॉडकास्टिंग की ट्रेनिंग प्राप्त की है और स्पोर्ट्स कमेंट्री मैनेजमेंट इसमें भी आप सिद्धहस्त हैं। डॉक्टर वर्मा ने लगभग 600 से अधिक रेडियो फीचर्स आकाशवाणी के लिए तैयार किए हैं, उसमें उनके रिसर्च और स्क्रिप्ट भी सम्मिलित है। बहुत सारे डिस्कशंस, टॉक्स, इंटरव्यूज रीजनल नेशनल लेवल पर इन माध्यमों में आपके प्रसारित होते रहे हैं। आकाशवाणी एनुअल अवार्ड्स की जो कमेटी है उसके भी आप मेंबर रहे, जो देश भर के चुनिंदा कार्यक्रमों को सेलेक्ट करते हैं उनकी गुणवत्ता को देखते हुए पुरस्कृत करने की। देश के अनेक प्रमुख स्पोर्ट्स इवेंट, विशेषकर नेशनल गेम्स 2001-2002 इसकी जो कोर टीम थी उसके भी आप मेंबर रहे हैं। मीडिया पर आपकी अनेक पुस्तकें, शोध पत्र देश विदेश के जर्नल्स में प्रकाशित होते रहे हैं। आपकी पुस्तकें विभिन्न विश्वविद्यालयों के पाठ्यक्रमों में भी रेफर की गई हैं, विद्यार्थी उनको पढ़ते हैं। अनेक पुरस्कार आपको मिल चुके हैं, डेवलपमेंट क्रिएटिविटी
इन चिल्ड्रन इस विषय पर विशेष शोध अनुसंधान के लिए एक प्रकार से एजुकेशनल ब्रॉडकास्ट कम्युनिटी मीडिया मीडिया साइकोलॉजी और डेवलपमेंट सपोर्ट कम्युनिकेशन आपके एरिया ऑफ स्पेशलाइजेशन है। डॉक्टर सुरेश वर्मा मन की बात कार्यक्रम के शोध अनुसंधान से भी जुड़े हुए हैं, आइए हम उनके अनुभवों को सुनते हैं इस क्षेत्र में उन्होंने क्या कुछ महसूस किया या इस पूरे मन की बात कार्यक्रम का जो पूरा ये जो परिदृश्य है इसको आप एक मीडिया कर्मी के रूप में किस तरह से देखते समझते महसूस करते हैं। भाई डॉक्टर सुरेश वर्मा सभी को नमस्कार। मुझे लगता है कि डॉक्टर भानावत जी ने इतने विस्तार से बहुत अधिक मेरे बारे में कहा है, ऐसा कुछ नहीं है। और जैनेन्द्र जी को सुनने के बाद समझ लीजिए कि उन्होंने इतना संक्षेप में और इतने विस्तृत टॉपिक को जुनसा है गागर में सागर जिसे कहते हैं वो भरकर हम सबके सामने प्रस्तुत किया है। आपके बाद मैं तो केवल एक छोटा सा दीपक की तरह जुनसा है इस विषय को ले पा सकता हूँ। लेकिन जो बात मैंने पिछले अपने 10 वर्षों के इस प्रकार के अनुसंधान से जो पाया है वो मैं थोड़ा आप लोगों के साथ शेयर करूंगा। हम सभी जानते हैं कि महात्मा गांधी ने अलग अलग समाचार पत्रों के माध्यम से अपने विचारों को उस समय के जो पाठक थे वहां तक पहुंचाने का कार्य किया। उन्होंने नवजीवन शुरू किया, उन्होंने यंग इंडिया हरिजन इनके माध्यम से वो अपने विचारों को संप्रेषित कर दिया। लेकिन वो विचार कहां तक पहुंचते थे? केवल साक्षर लोगों तक। दूसरा जो एक बहुत महत्वपूर्ण बिंदु मैं आपको बतलाऊंगा वो है विलियम जेम्स का। ये अमेरिकी मनोवैज्ञानिक है और जो विज्ञान के मनोविज्ञान के जो जनक माने जाते हैं उन्होंने एक बात कही थी कि भविष्य की सकारात्मक छवियां एक शक्तिशाली और चुंबकीय शक्ति है। वे हमें आकर्षित करती हैं और हमें सक्रिय करती हैं, हमें साहस देती हैं और महत्वपूर्ण पहल करती हैं। भविष्य की नकारात्मक छवियों में भी एक चुंबकत्व है, वे निराशा की राह में आत्मा को अपनी ओर खींचती। यानी ये अमेरिकी मनोवैज्ञानिक जो मनोविज्ञान के जनक हैं उन्होंने कितनी शुरुआत में ये बात कही है और इसी का एक प्रैक्टिकल स्वरूप जो है वो मन की बात में हम देखते हैं। अगर कुल मिलाकर हम सभी 100 कड़ियों को देखें तो उसमें कहीं ना कहीं हमें पॉजिटिविटी ही का भरमार मिलेगी। मैंने बहुत सारे शब्दों का इसमें चयन किया, इसमें एनालिसिस लगाकर, तो मैंने देखा है कि वहां पर किस प्रकार के पॉजिटिव शब्दों का ही इस्तेमाल किया गया है और नेगेटिविटी जो उनसा है बहुत बहुत कम उसमें रखी गई है। तीसरा जो एक महात्मा गांधी जी ने बहुत पहले एक बात कही थी कि आपके विश्वास आपके विचार बन जाते हैं, आपके विचार आपके शब्द बन जाते हैं, आपके शब्द आपके कार्य बन जाते हैं, आपके कार्य आपकी आदतें बन जाते हैं, आपकी आदतें आपके मूल्य बन जाते हैं और आपके मूल्य आपके भाग्य बन जाते हैं। तो देखिए ये विश्वास का जिसकी बात जैनेन्द्र जी कर रहे थे कि किस प्रकार से श्रोताओं में एक विश्वास जागता है, तो वो विश्वास के किस प्रकार से भाग्य का उदय करता है, एक पूरी शैली को बदल देता है, कार्य करने का जो ढंग है उसको पूरी तरह से परिवर्तित कर देता है। ये बात भी कहीं ना कहीं पहले से एस्टेब्लिश है और यहां पर हमें वो चरितार्थ होती हुई दिखाई देती है। अब बात आती है मन, ये शीर्षक बहुत सुंदर रखा गया मन की बात और जैनेन्द्र जी ने तो ये अपने सामने बनता हुआ देखा है कि किस प्रकार से ये शीर्षक जो है वो स्थापित किया गया था। बहुत ही सरल तरीके से कि हल्की फुल्की बात की जाए तो हल्की फुल्की को फिर प्रतिस्थापित कर दिया कि मन की बात की जाए। तो ये मन आखिर है क्या? मनुस्मृति में कहा गया है कि मन ही मनुष्य के बंधन और मोक्ष का कारण। संत रविदास कहते हैं मन चंगा तो कटौती में गंगा। कबीर कहते हैं कर का मन का डारी के मन का फेर। गीता में श्री कृष्ण कहते हैं जिसने अपने मन को वश में कर लिया है उसके लिए मन सर्वश्रेष्ठ बंधु है। सुंदरकांड में आता है
निर्मल मन जनसु मुही पावा मुही कपट छल छिद्र न भावा। चिंतामणि में आचार्य शुक्ल कहते हैं समस्त मानव जीवन के प्रवर्तक भाव या मनोविकार मनोविकार ही तो है। रहीम जी कहते हैं ऐसी वाणी बोलिए मन का आपा को। तो ये देखिए कि स्वामी विवेकानंद ने भी इसके बारे में कहा कि कुछ भी मेरी चले तो सर्वप्रथम मैं अपने मन का स्वामी बनना सीखूंगा। तो ये मन की केवल अगर हम बात करते हैं तो उस पर बहुत सारे मनुष्यों ने बहुत सारे चिंतकों ने इस पर पहले से ही बहुत कुछ चिंतन किया हुआ था और इसी चिंतन को एक नया स्वरूप जो है वो मन की बात में हमें देखने को मिला है। जहां तक रेडियो तरंगों की बात की जाए तो हम जानते हैं कि रेडियो तरंगे हमारी चारों तरफ, लेकिन कहां पर, क्या आप इसे देख सकते हैं, छू सकते हैं, इसका रंग खुशबू बतला सकते हैं? ये अदृश्य तरंगे विश्व में कैसे हमारे मन बुद्धि और संस्कारों पर प्रभाव डालती है? मुझे लगता है इसी का नाम मन की बात। ये सब बातें जो पहले भी थी और आज भी हैं, लेकिन उसको जिस प्रकार से शब्दों से पिरोया गया, जिस प्रकार की छवि उसकी बनती है, वो कहीं ना कहीं हमारे मनोभाव पर सीधा प्रभाव डालती है। और वही प्रभाव जो सा है पिछले 2014 से अब तक हमने जो सा है इस प्रकार से देखा। केवल शब्दों के द्वारा देश के प्रधानमंत्री सामान्य जन से बातचीत कर कभी उनकी समस्याओं में शामिल होते हैं तो कभी उनके उत्साह में, कभी बच्चों की परीक्षाओं की चर्चा करते हैं तो कभी किसानों की फसल की, कभी सेना के साथ बिताए पलों की बात करते हैं तो कभी महादेवी की कविता और नीरज के गीतों की। ये विविधता का बैंड है, ये फ्रिक्वेंसी का बहुत बड़ा एक्सपेंशन है। आपने देखा कि जो भी विषय पिछले 10 सालों में उठाए गए हैं वो उसकी फ्रिक्वेंसी बहुत वाइड है। मतलब हम ये नहीं कह सकते कि केवल एक ही तरह का विषय इसमें उठाया गया, बल्कि ये बहुत ही विस्तृत है। और आप सब ये भी जानते हैं कि इसको सुनने के लिए किस प्रकार से विविध माध्यमों का प्रयोग किया गया। किसी ने रेडियो सेट पर सुना, किसी ने अपनी कार में सुना, किसी ने मोबाइल पर, और किसी ने इंटरनेट के माध्यम से, किसी ने मिस्ड कॉल के माध्यम से, और इस प्रकार से ही जो इनपुट्स आए हैं वो किसी ने पत्र लिखा, किसी ने फोन किए, किसी ने ईमेल, ट्विटर, इन सब पुरानी और नई तकनीक का प्रयोग जो सा है मन की बात में हुआ है। तो एक प्रकार से कितना बड़ा इसका इनपुट भी और कितना बड़ा इसका आउटपुट भी, दोनों ही एक नए रूप में था। जो हमारे पहले रेडियो के माध्यम में होता था उससे ये किस प्रकार से भिन्न है, इसको भी हमने बहुत बारीकी से मन की बात में देखा है। 1961 में विश्व बैंक के आर्थिक विकास संस्थान के एक निदेशक हुए हैं प्रोफेसर A.K. किलक्रॉस। उन्होंने एक पुस्तक लिखी थी फैक्टर्स इन इकोनॉमिक डेवलपमेंट, और उसमें एक बहुत ही अनोखी बात कही। जनरल जी जो जिसकी तरफ आप ध्यान दिला रहे थे वही बात उन्होंने 1961 में कही। उन्होंने कहा कि किसी भी देश में विकास केवल आर्थिक शक्तियों से प्रबल नहीं होता, और जितना देश पिछड़ा होगा ये बात उतनी ही अधिक होगी। विकास का सूत्र मनुष्य के मस्तिष्क में होता है, उन संस्थाओं में जहां उनकी सोच प्रदर्शित होती है और उनके विचारों और संस्थानों को अवसर मिलते हैं। तो इस प्रकार से जो मनुष्य के मन के अंदर अगर मान लीजिए बीज तरंगों का उजागर कर दिया जाए, अगर मान लीजिए मन जो है उसमें एक उत्साह का संचार कर दिया जाए तो विकास की गति जो है वो अधिक तीव्र की जा सकती है, बजाय इसके कि हम दूसरे जो आर्थिक सोपान है वहीं तक सीमित रहें। और इन सब बातों को कहीं ना कहीं मैंने अलग अलग तरीके से महसूस भी किया है। विकासात्मक संचार की बात जो है वो उस पर पूरी की पूरी हमारी मन की बात टिकी हुई, लेकिन यहाँ कितना बड़ा विरोधाभास है कि संचार का विकास और विकास का संचार, इन दोनों को हमने एक ही समझने की भूल की। संचार का विकास क्या हुआ कि जैसे ही हम आजाद हुए हमने नए नए रेडियो स्टेशन एस्टेब्लिश किए, हमने नए नए टीवी स्टेशन, नए नए संचार के माध्यम जो से हैं वो एस्टेब्लिश किए। संचार का विकास तो हुआ लेकिन विकास का संचार नहीं। अगर हम आजादी के अपने 75 सालों को देखते हैं
यहाँ पर अधिक बल जो है वो केवल टेक्नोलॉजी को दिया गया, समाचार पत्रों के प्रसार को दिया गया, नए रेडियो स्टेशन को आरंभ करने में और टीवी को घर घर पहुंचाने पर जो है अधिक हमने बल दिया, लेकिन विकासात्मक संचार पर नहीं दिया। ये विकास गरीब का है, निर्बल का है, ग्रामीण का है, महिलाओं का है, समाज का है, राष्ट्र का है और मानवता का है। तो इस पर बल देना जो है वो संचार का विकास और विकास के संचार, इन दो शब्दों के अंदर अलग अलग भिन्नता है जो मन की बात में हमने देखी है। और जहां संचार के मॉडल की बात की जाती है, हम जानते हैं कि दो तरह के मॉडल अपनाए जाते हैं, एक होता है ऊपर से नीचे और एक नीचे से ऊपर। तो टॉप डाउन मॉडल जो सा है जिन्होंने विकसित देशों ने जो सा है अपनाया और अब तक भारत भी यही अपनाता आया था। प्लानिंग कमीशन में योजनाएं बनती थी और गांव के लिए बनती थी, लेकिन यहां पर जो बॉटम अप मॉडल अपनाया गया उससे कुछ नई योजनाएं जो है वो बनी और वो अधिक सशक्त हुई। आप को याद होगा जनेंद्र जी, दूसरे जो एपिसोड में ही जब बात हुई कि दिव्यांग लोग किस प्रकार की समस्याओं से ग्रसित होते हैं, तो उस पर तुरंत जो साहब मतलब कि ये इस पर उसकी सुविधाओं की बात की गई। और मुझे याद है कि दिसंबर के एपिसोड में ही जब इस पर दिव्यांग की जो सुविधाएं हैं और उनकी रिजर्वेशन की बात जो सा है उस पर तुरंत पॉलिसी बना दी गई। तो ये बॉटम अप अप्रोच यहाँ पर सिद्ध हुई। इसी प्रकार से जो भी लोगों ने, पूरे देश भर के लोगों ने, ग्रामीणों ने अपनी बात कही, उन पर कहीं ना कहीं नीति पर जो सा है नीति बनी और उसका असर भी दिखा। आपको याद होगा कि 2 अक्टूबर से पहले एक अपील की गई थी कि इस बार एक खादी का कुछ ना कुछ आइटम जो है वो खरीदा जाए, तो उसका असर तुरंत दिखाई दिया। उस एक महीने के अंदर ही सेल जो है खादी के वस्त्रों की, खादी के प्रोडक्ट्स की ऑलमोस्ट 200% बढ़ गई थी। तो इस प्रकार की बात जो है वो हमें यहाँ पर दिखाई देती है जब हम बॉटम अप अप्रोच की बात करते हैं। टॉप डाउन ऊपर से कहा हुआ वचन नीचे तक जाने में बहुत समय भी ले लेता है और उसका असर भी कई बार नहीं दिखाई देता, लेकिन बॉटम अप अप्रोच जो है वो कहीं ना कहीं अधिक सशक्त होती है। हम ये भी जानते हैं कि मन की बात का अधिक असर जो है वो ग्रामीण जगत पर पड़ा है। देखिए, शहरी क्षेत्र में हमारे पास बहुत सारे अलग अलग विविध माध्यम हैं जिनके द्वारा हमें सूचनाएं मिल जाती हैं, लेकिन जैसे जनेंद्र जी ने भी बताया कि इसका उत्सर्ग ही वहीं से हुआ कि किस प्रकार से अंतिम जन तक बात को पहुंचाया जाए। और इसको पहुंचाने के लिए जो सा है ग्रामीण क्षेत्रों के जो अगर हम देखें आंकड़े उठाकर, तो भारत में जो सा है विश्व के सबसे अधिक ग्रामीण लोग हैं। ये मेरे पास यूएन का डेटा 2018 का है कि उसके अनुसार 89 करोड़ जो है वो भारत में ग्रामीण है, जबकि चीन की जो ग्रामीण पॉपुलेशन है वो 57 करोड़ है, यानी चीन से भी अधिक ग्रामीण जो है वो भारत में। तो एक प्रकार से भारत जिसे बहुत पहले से ही लोगों ने मतलब गांव के लोगों का देश जो है वो कहा जाता था, तो वहां पर जो है उन पर किस प्रकार का असर पहुंचाया जाए, उन तक जानकारी कैसे पहुंचाई जाए, उसका एक सबसे सशक्त माध्यम मन की बात बना है। और ग्रामीण जगत जो है उसमें बहुत सारे परिवर्तन पिछले उसमें देखे हैं आपने, उन सब में असर कहीं ना कहीं जब पेटीएम की बात की गई, डिजिटल टेक्नोलॉजी अपनाने की बात की, तो उसका असर कहीं ना कहीं ग्राम पर बहुत तेजी से हमें देखने को मिला है। रेडियो जो है वो एक सार्वभौमिक साधन है और इन तरंगों को जो सा है विश्व भर में इस्तेमाल किया गया, अलग अलग प्रयोजन से किया गया, लेकिन इस प्रकार का अनूठा प्रयोग जो मन की बात में है वो हमें यहीं पर देखने को मिलता है, जिसमें रेडियो एक मित्र की भांति व्यवहार करता है, हंसाता है, बताता है, सावधान करता है, प्रेरित करता है और साथ ही साथ सोचने पर मजबूर करता है। ग्रामीण
अगर हम सामाजिक परिवर्तन की बात करते हैं तो मैंने इसको अलग अलग प्रकार से देखा है और आप भी इस बात से सहमत होंगे कि स्वास्थ्य और स्वच्छता इसमें एक बहुत बड़ा विषय रहा और ये विषय जो सा है अब तक किसी प्रधानमंत्री ने पहले इस प्रकार का विषय नहीं उठाया था। शिक्षा और कौशल जो है ये दूसरे नंबर का एक परिवर्तन का घटक साबित हुआ है। तीसरा जो मुझे लगा है वो है संस्कृति की इतनी बात आज तक किसी दूसरे प्रधानमंत्री ने नहीं की। सूचना तो थी ही जिसमें समसामयिक विषयों को जो है साथ में पहुंचाया गया लेकिन सूचना से अधिक महत्वपूर्ण था सशक्तिकरण, जवानों का सशक्तिकरण, दिव्यांगों का सशक्तिकरण, महिलाओं का सशक्तिकरण, किसानों का सशक्तिकरण, इस प्रकार इन सब क्षेत्रों की जो बात की गई वो 2014 से जब शुरू हुआ और जब उसके आंकड़े हमारे पास 2018 और 19 में आए हैं तो वो सामने साफ दिखाने वाले थे जो मैं आपके साथ भी शेयर करना चाहूंगा। फिर है कृषि के क्षेत्र में तो ऑर्गेनिक खेती के बारे में जिस प्रकार से बात की तो उसकी डिमांड बहुत अधिक पड़ी। ढांचागत जो सा है क्षेत्रों में मन की बात का बहुत असर रहा है। आप जानते हैं कि हर घर तक बिजली पहुंचाने का जो कार्य हुआ वो इतने वर्षों में आजादी से पहले जो सा है नहीं हम कर पाए थे क्योंकि जब इसकी बात की तो हर किसी को लगा कि मेरे भी घर में बिजली हो सकती है अगर मैं इस सेवा का प्रयोग कर सकता हूं तो, और उसका ही अंतिम फल ये था कि हम 100% हर विलेज में जो सा है बिजली को पहुंचा पाने में सफल हुए हैं। तो यहाँ पर जो सा है एक बात और मन की बात में करना चाहूंगा, मुझे लगता है जैनेन्द्र जी ने तो ये बात बहुत ध्यान से देखी होगी कि मन की बात में अनेक भाषाओं का जो सा है मिश्रण देखने को मिला है। इंग्लिश में कहा अ ट्रेवलर विदाउट ऑब्जर्वेशन इज अ बर्ड विदाउट विंग्स मार्च 2016 में, नवंबर 2015 में कहा राष्ट्रयाम जागरयाम वयम, इसी प्रकार मार्च 2016 में शो के दीदार है अगर तो नजर पैदा कर, कन्नड़ भाषा का काय कवे कैलाश ये जो है अप्रैल 2017 में, इसी प्रकार से अन्य जो दूसरी भाषाएं हैं हमारी उन सबका कहीं ना कहीं मिश्रण इस मन की बात में मिलता है। हम ये नहीं कह सकते कि ये केवल हिंदी का कार्यक्रम था या हिंदी भाषा का ही था। मैं अपनी बात को कुछ आंकड़ों के साथ ही प्रूव करना चाहूंगा, बहुत संक्षेप में मैं अपनी बात को कहना चाहूंगा। केपीएमजी की रिपोर्ट 2018 की थी। देखिए मन की बात का किस प्रकार से असर हुआ कि जिन विषयों को इसमें लिया गया उसका प्रभाव सीधा सीधा साफ तौर से देखने को मिला। जनधन योजना के 312 मिलियन खाते खोले गए, 235 मिलियन डेबिट कार्ड दिए गए। 2014 में यस बैंक खाता धारकों की संख्या 53% थी और 2017 में ये 80% हो गई। तो इतनी जल्दी इस प्रकार से 53% से 80% हो जाना ये सरल बात नहीं है। हम जानते हैं कि मुद्रा लोन की जो बात थी तो आप मैंने इसमें एनालिटिक्स लगाकर देखा है कि किस प्रकार से गूगल के उस पर उस समय सभी पढ़े लिखे लोगों ने भी उसको सर्च किया। मदर टेरेसा की जब बात की तो लोगों ने मदर टेरेसा का उस दिन जो सा है वो नाम एंटर किया और पता चला कि मन की बात सुनने के बाद बहुत सारे लोग जो सा है ऐसे सभी देशभक्तों के बारे में जानने की उत्सुकता उनके अंदर हुई, उन पर्वों के बारे में जानने की इच्छा हुई, उन दिवस के बारे में जानने, नौसेना दिवस की बात अगर की है तो नौसेना दिवस इससे पहले पता ही नहीं था कि ऐसा भी कोई दिवस होता है। विश्व विज्ञान दिवस, राष्ट्रीय विज्ञान दिवस जो है उसके बारे में किसी को नहीं पता था कि वो क्यों मनाया जाता है। तो ऐसी बहुत सारी जानकारी जो सा है ऐसे दिवस के बारे में मन की बात के द्वारा हर किसी को जो किसी परीक्षा की तैयारी कर रहा है उसको भी कहीं ना कहीं लाभ हुआ और उसके साथ ही और लोगों की भी जानकारी जो है वो बढ़ी है। दिवस की बात इसमें की गई, विकास सहयोगी संचार के तौर से इसको देखा जा सकता है जैसे यूएन के इस एरिया में जो सा है
जो माना जाता है। विकास संचार की प्रक्रिया में संचारक को मालूम हो कि क्या करना है, कैसे करना है, करने की इच्छा शक्ति और करने के संसाधन, ये बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं। और मन की बात में ये चारों ही फैक्टर्स कहीं ना कहीं हमें बिल्कुल अच्छे से दिखाई देते हैं कि कैसे करना है उसको भी बताने की इच्छा है, और करने की इच्छा शक्ति जागृत की गई, और करने के संसाधन क्या हो सकते हैं उस पर भी कहीं ना कहीं प्रकाश डाला गया। ये अपने आप में अगर हम देखें तो स्ट्रेटेजिक कम्युनिकेशन का भी एक पार्ट है। एक प्रॉपर वे से ईमानदारी के साथ सब कुछ पेश किया गया और उसमें एक इस प्रकार की बात की कि हर नीचे के अंतिम जन तक जुमसा है बात पहुंच जाए। संक्षेप में अगर पूरे के पूरे मन की बात को अगर हम देखें तो उसके क्या गुण हमें दिखाई देते हैं, ये अपने आप में इसमें एक नवीनता है, भाव प्रधान है, तथ्यों पर आधारित है, तर्क की कसौटी पर कसा हुआ है और तथ्यों को आकर्षित शैली में प्रस्तुत इसमें किया गया है, श्रोताओं के अनुरूप है, निष्पक्षता है, सम्मोहकता है और समसामयिकता है। तो इस प्रकार के ये 9 गुण जो उनसे हैं वो मन की बात में हमें देखने को और सुनने को मिलते हैं। जो हम ब्रॉडकास्टिंग के रूल्स की बात करते हैं कि एक्यूरेसी होनी चाहिए, ब्रेविटी होनी चाहिए और क्लैरिटी होनी चाहिए, ये तीनों के तीनों चीजें जो हैं इस वक्तव्य के अंदर हमें मिलते हैं। मैंने 2014 से 2019 तक का जो 52 एपिसोड देखे तो उसमें 200,000 शब्द प्रसारित हुए, सबसे कम ड्यूरेशन का भी था और सबसे अधिक ड्यूरेशन वाला भी था। लेकिन कुल मिलाकर जो सा है हर जगह पर ये हमें तीनों ही गुण इस कहीं ना कहीं सत्यता भी है और साथ ही संक्षिप्तता भी है और स्पष्टता भी है, ये तीनों चीज मन की बात में हमें दिखाई देती है। और इसी प्रकार से इन्हीं इन्हीं गुणों के कारण जो सा है ये सबसे अधिक लोकप्रिय हुआ। और बहुत सारे आंकड़े मेरे पास हैं जो अलग अलग रिसर्चेस इसमें की गई और उनके माध्यम से भी हमें ये सब बातें जो है एस्टेब्लिश करने को। आप ये देखिए कि जापान के प्रधानमंत्री का एक स्टेटमेंट था कि प्राइम मिनिस्टर मोदीज एंथुसियाज्म फॉर इंटरेक्टिंग विद पीपल ऑफ इंडिया पर्टिकुलरली विद द यूथ, आई कैन नॉट बट फील हिज स्ट्रॉन्ग पैशन फॉर डायलॉग विद हिज पीपल। ये अपने आप में बहुत बड़ी बात कह रहा है कि इस प्रकार से युवाओं से सीधी बात करने का किसी प्रधानमंत्री का जो एक पैशन है वो देखकर हर कोई दंग रह जाता है कि किस प्रकार से अगर आप ड्यूरेशन लगाएं तो सोच कर देखिए कि 100 एपिसोड की ड्यूरेशन जो है वो कितने घंटे की रही हो, और जितने घंटे की है उससे अधिक उसके प्रिपरेशन और उसके स्क्रिप्टिंग का टाइम लगता है। तो एक प्रधानमंत्री के लिए हर मास इस प्रकार का समय निकाल पाना, उसकी व्यस्त जो पूरी पूरी शेड्यूल है वो उसमें से समय निकाल पाना अपने आप में कितनी बड़ी एक समर्पण का भाव इसके प्रति दिखाई देता है। और इसके प्रभाव से वो खुद भी अनुभूत हुए हैं, ये भी इस बात को सिद्ध करता है। बिल गेट्स ने इस बारे में कहा था कि मन की बात महान उदाहरण है मीडिया के प्रयोग द्वारा सकारात्मक परिवर्तन लाने का। जो आपने विषय रखा है भानावत जी, उसी बात को बिल गेट्स ने उस समय कहा था। इस पहल द्वारा तथा mygov.in द्वारा प्रधानमंत्री मोदी जी ने करोड़ों देशवासियों को संयुक्त प्रतिभागिता के लिए प्रोत्साहित कर लोक सूचना सेवा को कुशल बनाकर प्रगति को तीव्र किया है। तो एक प्रकार से हमारी जो डेवलपमेंट की स्पीड थी उसको डायनेमिक करने में, उसको फास्ट करने में, उसको बढ़ाने में जुमसा है मन की बात सिद्ध हुआ है। और मुझे लगता है कि ये अपने आप में नवाचार भी है, लेकिन उसके साथ साथ इसके अंदर जिस प्रकार के गुण हैं वो हर किसी को इससे ग्रहण करना चाहिए और हर लीडर के अंदर ये मन की बात की तरह ही अपने अपने देशवासियों के साथ, अपने एम्प्लॉयज के साथ बात करने का जो उनसा है गुण सीखना चाहिए।
हो गया वर्मा जी वक्त पूरा? हाँ हाँ मैंने मैंने संक्षेप। चलिए बहुत बहुत धन्यवाद वर्मा जी, आपने बहुत ही गहन विश्लेषण करते हुए मन की बात के अनेक पक्षों को हमारे सामने उद्घाटित किया। विकास संचार और विकास का संचार, इस अंतर को स्पष्ट करते हुए किस तरह से मन की बात में गरीबों, ग्रामीणों, समाज, महिलाओं, राष्ट्र, मानवता के सशक्तिकरण की दिशा में कार्य करते हुए समाज के हर वर्ग को प्रभावित किया है, किस तरह से नवाचार की बात मन की बात करता है, और जो आपने एक महत्वपूर्ण बात कही कि प्रधानमंत्री ने युवाओं के साथ सीधा संवाद किया। मुझे याद आता है एक एपिसोड में प्रधानमंत्री ने कम्युनिस्ट आंदोलन के उस नारे का जिक्र करते हुए, जिसमें उन्होंने कहा था दुनिया के मजदूरों एक हो जाओ, तो प्रधानमंत्री मोदी ने कहा कि नहीं, ये नारा बदल गया है, अब दुनिया के युवाओं एक हो जाओ, ताकि दुनिया, ये युवा किस तरह से पूरे वैश्विक परिवर्तन के लिए कुछ काम कर सकते हैं। तो आपने जैसा बताया कि एक मित्र की भांति कहीं सजग किया, सतर्क किया, सावधान किया, तो एक जिस तरह का एक आत्मीय संवाद, और कहीं कोई नकारात्मक शब्द का प्रयोग नहीं किया, ये महत्वपूर्ण बात आपने रेखांकित की। बहुत बहुत धन्यवाद आपके इस गहन विश्लेषण और प्रस्तुति के लिए। चलिए अब मैं आमंत्रित करता हूं एक ऐसी शख्सियत को जिनका नाम प्रधानमंत्री ने अपने कार्यक्रम में लिया था, और उस समय उनके मन में कितनी खुशी या आह्लाद की अनुभूति होगी। आप बीच बीच में देखते होंगे, कभी जब वीडियो ऑन होता है तो वो दिखाई देते हैं, जटाओं से बाल, कानों में कुंडल और रंग बिरंगे परिधान। जब मैं उनके वीडियोस देख रहा था, या यूं कहूं कि जब मैंने पहला टेलीफोन किया, तो उस पहले टेलीफोन में जितनी आत्मीयता से बात की उन्होंने, जब जनेंद्र जी का मैंने रेफरेंस दिया कि इन्हीं का सुझाव था कि एक ऐसे व्यक्ति को बुलाइए जिन जो इसके बेनिफिशियरी हो, जिनसे प्रधानमंत्री ने संवाद किया हो, जिनका उल्लेख किया हो, और वो शख्सियत है सागर नाइक मुले, गोवा से हमारे साथ जुड़े हैं। मैं सागर से अनुरोध करूंगा, मुझे वीडियो में दिख नहीं रहे हैं, वो अपना वीडियो ऑन कर लें ताकि दर्शकों से सीधे हमारे जो प्रतिभागी हैं उनसे रूबरू हो सके। तो भले ही वो आधुनिक रंग ढंग में रच बस गए हों, लेकिन इनका मन जो है अभी भी कहीं ना कहीं अपनी मिट्टी से जुड़ा हुआ है, और उसी मिट्टी के कारण उन्होंने एक अपनी जो लुप्त होती हुई कला थी गोवा की, उसको एक तरह से पुनर्जीवित किया है। ये युवा कलाकार सागर नाइक मुले प्रधानमंत्री के उस उल्लेख के बाद देश भर में चर्चित हुए हैं, और हो भी क्यों नहीं, जिन्होंने अपने उस क्षेत्र की उस लुप्त होती कला को किस तरह से एक तरह से नए पंख दिए हैं। गोवा की लोक कला के रूप में प्रख्यात कावी कला, जो अब तक दुनिया से अपरिचित थी, अपनी पहचान लगभग खो चुकी थी। कावी का नाम पड़ा है काव से, काव जिसकी विस्तार से तो बात सागर जी करेंगे, जो गोवा की लाल मिट्टी है उससे जो एक कलात्मक उसकी प्रस्तुति है वो कावी कला के रूप में जानी जाती है, और सागर मुले उसी कावी कला के अब राष्ट्रीय अंतर्राष्ट्रीय ख्याति प्राप्त कलाकार के रूप में चर्चित और विख्यात है। मात्र 32-33 वर्ष की उम्र में जो उपलब्धियां इन्होंने हासिल की है, अपनी कला और संस्कृति और विरासत को जिस तरह से उन्होंने एक नया रूप दिया है, जैसा जयेंद्र जी ने बताया था कि वे अपने गांव में रहते हुए कला और चित्रकारी को गंभीरता से देख रहे थे, उनकी दिलचस्पी इसमें जागने लगी, और स्कूली शिक्षा के बाद वर्ष 2013 में उन्होंने गोवा यूनिवर्सिटी के गोवा कॉलेज ऑफ आर्ट से बैचलर ऑफ फाइन आर्ट्स की पढ़ाई की, और उसके बाद 2016 में हैदराबाद यूनिवर्सिटी के एसएन स्कूल ऑफ फाइन आर्ट से मूर्ति कला में अपना मास्टर्स उपाधि प्राप्त की। औपचारिक शिक्षा के साथ साथ उन्होंने अपने इस कला को, अपने इस हुनर को, अपने स्किल को एक तरह से नया स्वरूप भी दिया। 2013 में कला अकादमी गोवा ने पेंटिंग, अप्लाइड आर्ट और ग्राफिक डिजाइन और मूर्ति कला के क्षेत्र में उन्हें कई पुरस्कारों से सम्मानित भी किया। 2015 में उन्होंने तेलंगाना राज्य युवा महोत्सव में प्रथम पुरस्कार हासिल किया। देश विदेश की कई कला प्रदर्शनियों में उन्होंने सहभागिता की,
2015 में कलाकृति आर्ट गैलरी हैदराबाद में, 2016 में चंडीगढ़ के आरा आर्ट्स के, 2016 में मुंबई में पिरामल आर्ट रेजिडेंसी के प्रमुख कलाकारों में उसको सम्मिलित किया गया। 2015 में आकार कला अकादमी हैदराबाद, 2015 में गोवा मिनी प्रिंट, 2016 में लिथुआनिया के विल्नियस में गलेरा नो कोइंडेंस और संस्कृति भवन जैसे अनेक कार्यक्रमों में इनकी पेंटिंग्स हिस्सा बनी है। मैं सागर मुले को आमंत्रित करना चाहता हूं कि वे उन क्षणों का उल्लेख करते हुए अपनी उन अनुभूतियों को, अपनी वो जो एक मन में जिस तरह की उनकी फील हो रही थी जब देश के प्रधानमंत्री से उन्होंने संवाद किया अपनी उस कला को लेकर के, तो उन्होंने कैसा महसूस किया और किस तरह से उन्होंने अपनी इस कला के उन्नयन के लिए, इस कला को एक नए तरीके से प्रस्तुत करने में कार्यक्रम किया इन्होंने, उन सबको हमारे साथ साझा करें। सागर मुले नाइक। नमस्कार सर, सुनाई दे रहा है सबको? हाँ सर, बिल्कुल बिल्कुल। और वीडियो दिखाई दे रहा है? हाँ वीडियो दिख रहा है। अच्छा अच्छा अच्छा, तो नमस्कार सर सबको, और पहले तो जैनेन्द्र सिंह सर को मैं धन्यवाद कहूंगा जो जिन्होंने मेरा नाम रिकमेंड किया, और मैं तो उनका पहले से ही फैन हूँ। जिस दिन पहली बार बात हुई थी उसी दिन से मैं उनका फैन हूँ, उनका आवाज का फैन हूँ। विदाउट मतलब एडिट, मतलब भगवान की एक कृपा से, मतलब ये भी एक आवाज का एक कलाकार और मतलब अच्छे एक दिल के आदमी है, और सबको मैं नमस्कार करता हूँ मुझे इनवाइट करने के लिए यहाँ पे। तो पहले बार तो मैं गोवा से हूँ और गोवा के मिट्टी के लिए काम करता हूँ, जो हमारी लाल मिट्टी है उसी के लिए काम करता हूँ। बतौर आर्टिस्ट मैं, मेरा एक गांव के साथ, मेरे कल्चर के साथ, हेरिटेज के साथ, लोगों के साथ और मिट्टी के साथ बहुत ही मतलब डीप रूटेड कनेक्शन है, और इसी का आज जो परिणाम या आप रिजल्ट आप देख रहे हो कि भारत माता ने सम्मान पूर्वक हमारी गोवा के लाल मिट्टी को दिल्ली में बुलाया और हमारी कला और मिट्टी का वहाँ पे मिट्टी को सेलिब्रेट किया, जो बाकी के सब जो भारतवासी थे हमारे, जो दिल से देश के लिए काम कर रहे हैं वो सब वहाँ पे आए थे। एक बात सर मुझे अच्छी लगी वहाँ पे कि क्या है ना, किसी के भी मतलब दिल में ईगो का प्रॉब्लम नहीं था। जहाँ पर 100 लोग आए थे डिफरेंट डिफरेंट स्टेट्स के, डिफरेंट डिफरेंट कम्युनिटीज, सब सब डिफरेंट था, लेकिन ना एक जो रहता है ना, मैंने इतना बड़ा काम किया, मैं ये हूँ वो, कुछ नहीं था। तो और पूरे मैनेजमेंट को भी मैं थैंकफुल बोलूंगा, क्योंकि इतने कम टाइम में ना इतना अच्छा अरेंजमेंट किया दूरदर्शन और ऑल इंडिया रेडियो दोनों को, जिन्होंने हमको मतलब सिर्फ मतलब जैसे एक फॉर्मेलिटी रहती है ना, वैसे कुछ फॉर्मेलिटी नहीं थी वहाँ पे, पूरा वीआईपी मतलब वीआईपी वाला फर्स्ट टू लास्ट से हमको, हम लोगों को ट्रीटमेंट मिला था, वो सम्मान पूर्वक था सर। कि आज मन की बात मतलब जैसे हम लोग पद्मश्री बोलते हैं ना, या पद्म कौन सा भी पुरस्कार, तो मन की बात भी आज एक पद्म पुरस्कारों में आता है ऐसा लगता है मुझे, क्योंकि इतना सारा सम्मान और इतना सारा प्यार जो मिला था वो मतलब, मैं इनको ये करता हूँ कि हम लोग मन की बात का जो वो अवॉर्ड ही है वो सब, तो चाहे हम लोगों में से कोई भी मतलब पहुंचे या ना पहुंचे वहां पे, लेकिन ये पद्म से कम नहीं है। तो और थैंकफुल टू प्राइम मिनिस्टर जो जो दिल्ली से वहां से रह के हम लोग, मैं तो सर बोलता हूँ, मैं एक लाइव एग्जाम्पल, जहाँ पे मैंने कहीं पर कुछ अप्लाई नहीं किया था, किसी से मैंने अप्रोच नहीं किया था कि, और सर मुझे पहले तो सच बोलो तो मन की बात करके एक प्रोग्राम है वो भी मालूम नहीं था। सॉरी टू एक ही, लेकिन मालूम नहीं था पहले मुझे, मैं सिर्फ काम कर रहा था मिट्टी के लिए, और मुझे इतना ही मालूम है कि मुझे ना, मैं एक दिन मरना है, लेकिन ना देश के लिए मरना है, यही मुझे मालूम है। और कुछ इंडियन आर्ट के लिए करना है सर मुझे, ऐसा नहीं कि मैं आर्टिस्ट तो मैं हुई हूँ,
एक मतलब अभी मतलब क्या बोलते हैं उसको, यहाँ पे आया हूँ तो कुछ ना कुछ ट्रेस छोड़ के जाना है, ताकि फ्यूचर जनरेशन वो देख के सर और इंस्पायर होके वो लोग भी देश के लिए काम करें। आज ऐसा है सर कि क्या ना, हम लोग वेस्टर्न आर्ट को बहुत फॉलो करते हैं, लेकिन इंडियन आर्ट भी हमारा कम नहीं है, इंडियन आर्ट उससे भी बड़ा है। लेकिन हम लोगों को जो होता है ना, जो हमारे जब बगल में रहते हैं उसका ना उतना वैल्यू नहीं समझ में आता है, जब वो दूर चला जाता है तब उसका वैल्यू समझ में आता है। सेम हमारा इंडियन आर्ट का है, इंडिया में बहुत सारा बड़ा मतलब बड़े काम किए हुए लोग भी है और बड़ा अच्छा काम है, लेकिन हम लोग उसको निग्लेक्ट करते हैं, हम लोग वेस्टर्न की तरफ जाते हैं। लेकिन आज मन की बात के थ्रू प्राइम मिनिस्टर ने ये प्रूव कर दिया कि मेरे जैसे हजारों लोग रहेंगे जो हमारे मिट्टी के लिए काम करते होंगे, जिनको आज वो लोग भी देखते होंगे कि हम लोग भी एक ना एक दिन मन की बात में आएंगे। तो ये सर सब मिट्टी ने किया हुआ है, भारत माता ने किया है, तो क्रेडिट गोज टू हमारी मिट्टी सर। और मिट्टी का आज जो पावर शक्ति और ये चमत्कार है ना, आप देख रहे हैं। पहले बोलता हूँ कावी आर्ट। कावी आर्ट मतलब ओरिजिनल गोवन आर्ट फॉर्म है, जैसे भारत के सभी स्टेटों के अपने अपने स्टेट के आर्ट फॉर्म रहते हैं, वैसे ही कावी आर्ट हमारा गोवन का ओरिजिनल आर्ट फॉर्म है। काओ मतलब लाल मिट्टी, और ये सर अराउंड 300-400 पुराना पुराना आर्ट फॉर्म है, जो मंदिरों में पाया जाता था, एक मंदिरों या जमींदार लोगों के घरों में के दीवारों में, और ये ऐसा बॉर्डर्स रहते थे दीवारों पे, जो विंडोज या डोर्स रहते थे ना उनके साइड में डिजाइन किया हुआ रहता था, और रिपीटेटिव पैटर्न्स थे और स्टेंसिलिंग वर्क था बहुत। पहले मिट्टी जो शेल्स के मैश शेल्स को मैश करके उसके ऊपर पुट्टी लगाया जाता था, बाद में उसके ऊपर लाल मिट्टी का प्रयोग किया जाता था, और उसके ऊपर एनग्रेविंग होता था, डिजाइन करते थे ये लोग, पेन या पेंसिल यूज नहीं करते थे, ये डायरेक्ट मेटल्स के टूल्स के सहारे ये लोग डिजाइन करते थे, और इसी से होता था कावी आर्ट। तो कावी आर्ट तो पैटर्न बहुत है सर, लेकिन ना उसमें मुझे ऐसे लगता है पता नहीं क्यों ये मतलब ये फेड हो गया या मरने के राह पे चला गया, शायद मुझे ऐसा लगता है शायद ये पैटर्न रिपीट हो रहे थे बार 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 बार, और ये वही चीज हम रोज देखते हैं और मतलब उसका रिपीटेटिव होता है तो बोरिंग हो जाता है। तो शायद ये रीजन हो सकता है कि लोगों में इंटरेस्ट मतलब ना आ रहा हो। तो जब 2019 में कोविड का टाइम था, तो नवरात्रि के सीजन में मैंने 9 देवियों का चित्र निकालने का एक किया ठान लिया कि मैं रोज एक एक देवी का चित्र निकालूंगा, और पूरा कोविड का नेगेटिव ये था, एनवायरनमेंट था, तो मुझे मुझे लगता है वो देवी ने मुझे चूज किया और मिट्टी ने मुझे चूज किया कि तुम ये मेरा काम करो, और वहां से ना सर मैं सोशल मीडिया पे डालता गया, और एक दिन एक चित्र निकालता था और सोशल मीडिया पे डालता था, सोशल मीडिया से ये डिजिटल और प्रिंट मीडिया में चला गया, और इन लोगों ने मुझे इतना उठाया कि मुझे लगता है पूरा नेगेटिव एनवायरनमेंट में एक पॉजिटिव का फूल वहां पे खिल गया, और वहीं से जर्नी शुरू होती है कावी आर्ट की, नई नई दौर की। मैंने सर उसको एक नया टच दे दिया, कॉन्टेम्प्रेरी बोलते हैं हम लोग, कॉन्टेम्प्रेरी मतलब आज के जमाने का स्टाइल से मैं उसको उसको नया टच दे रहा हूँ, तो उसको कॉन्टेम्प्रेरी बोलते हैं। तो मैं अभी मिट्टी के साथ उसी टाइम से खेलने लगा सर, मिट्टी मेरे साथ खेलती है, मेरे साथ बात करती है, और वही जो जादू या चमत्कार बोलते हैं ना, वो मेरे चित्रों में दिखता है। मिट्टी मिट्टी का भी ऐसा हुआ है कि मैं जितना जितना मुझे अभी इतना अवार्ड्स मिल रहे हैं या ऐसा कुछ भी हो रहा है, मुझे लगता है मिट्टी मुझे उतना ही पकड़ ऐसे पकड़ के रख रही है अंदर अंदर। तो ऐसा नहीं है कि डाउन टू अर्थ का जो वो है बोलते हैं ना, वो मुझे मिट्टी ने डाउन टू अर्थ ही रखा है, कितना भी मैं उड़ू तो वो मिट्टी मुझे बोलती है तुम मुझे चाहिए। तो और मिट्टी मुझे भी मिट्टी से दूर नहीं जाना है सर। तो और आज उसी का परिणाम ये है सर कि बहुत अच्छे अच्छे लोग मेरे साथ जुड़ रहे हैं, आर्ट को ये एंजॉय कर रहे हैं, और जब मैं दिल्ली में पहुंचा तो मेरा विजन और पहले ऐसे था तो ऐसे और बढ़ गया सर।
जैसे बहुत सारे लोग ऐसे थे जिन्होंने गंगा माता या पहाड़ों में साफ सफाई किया, या बहुत सारे ऐसे ग्रुप बनाए जिससे वो लोग को मतलब और काम करने को पावर मिल सके। जब मैं वहां पे पहुंचा तो मुझे इन लोगों ने तो पहले तो बहुत सेलिब्रिटी बनाया। सब लोगों ने मतलब ऐसे कि मेरे साथ आके मतलब फोटो खींच रहे थे, मेरा कांटेक्ट ले रहे थे। और मैंने सर ऐसे एक अपमान की बात की तो और सब लोगों ने कर दिया कि हमारे स्टेट में आ जाओ काम करो। मैंने उनको सिर्फ ये बोला कि मुझे एक अपॉर्चुनिटी दे दो आप सब लोग कि मैं कावी आर्ट हमारा जो सिर्फ गोवा का है तो गोवा में ना रह के पूरे इंडिया में करना है। कावी आर्ट की सिर्फ टेक्निक में आपको मतलब वहां पे लेके जाऊंगा और जो पूरा आर्ट वर्क है वो आपके लोकल एरिया का स्टोरी। मुझे हाँ बोला है कि और उन लोगों ने वर्ड भी दिया कि तुम सिर्फ आ जाओ, बाकी का सब हम लोग संभालेंगे। तो ये है सर मन की बात, और ये है सब मन की बात वाले लोग जो काफी दिल से भी एक दूसरे के साथ मन से जुड़े हुए हैं। तो यही सर, और यही आज मैं भी आपका मतलब यही मन की बात से आप लोगों से जुड़ा हुआ हूँ। ये करता हूँ कि एक्सपेक्ट करता हूँ कि आपको मतलब ये सेशन पसंद आए, और कुछ गलत वलत हो गया तो मुझे सर माफ कर दीजिए। धन्यवाद सागर भाई, आपने बहुत ही आत्मीयता के साथ अपने संस्मरण हमारे सामने प्रस्तुत किए। आपकी ये टिप्पणी, ये कमेंट आपका कि मन की बात कार्यक्रम किसी पद्म पुरस्कार की अनुभूति कराता है, मुझे लगता है ये बहुत बड़ी टिप्पणी है। और इसी से मुझे, जब आपने पद्म पुरस्कारों की बात की, तो मुझे लगता है कि हमारे प्रधानमंत्री जी को इस बात का भी श्रेय देना चाहिए कि उन्होंने पद्म पुरस्कारों को जब ये अनाउंस करते हैं प्रतिवर्ष, जयेंद्र जी मेरी बात से शायद सहमत हों, कि उन्होंने इन पुरस्कारों के लिए देश के ऐसे ऐसे विशेषज्ञों को, एक्सपर्ट्स को तलाशा है जिन्हें कोई जानता नहीं था। तो ये शायद उनकी जो दृष्टि है, जो जो आपने कहा कि हमारे देश की संस्कृति बहुत समृद्ध संस्कृति है, तो हमारे देश की इन परंपराओं में जो ऐसे भूले बिसरे चरित्र हैं जो अपने अपने क्षेत्रों में निस्वार्थ भाव से निरंतर काम कर रहे हैं, उनकी खोज करना, वो चाहे पद्म पुरस्कारों के लिए हो चाहे मन की बात के लिए हो। तो मन की बात में कुछ ही क्षणों की उपस्थिति भी किस तरह से व्यक्तियों को सेलिब्रिटी बना रही है, और इसी के साथ किस तरह से उनके कार्यों को वो देश दुनिया में, चूंकि इसकी तो ग्लोबल ऑडियंस होती जा रही है, जैसा जेंद्र जी ने बताया कि इसकी पूरी एक प्रक्रिया है किस तरह से इसका फॉर्मेट विकसित होता रहा, तो ग्लोबल ऑडियंस है, तो इन कलाकारों को जो एक अंतरराष्ट्रीय मंच इस कार्यक्रम के माध्यम से दिया है, उसकी एक झलक हमने सागर मुले के उस बातचीत में, उनके उस संस्मरण में, किस तरह से वो अपनी कला के साथ जुटे रहे, और जो व्यक्ति इस कार्यक्रम के बारे में नहीं जानता था आज किस तरह का वो महसूस कर रहे हैं। आपकी अद्भुत यात्रा हम सभी के लिए प्रेरणादायक है, और मुझे लगता है जो व्यक्ति अपने अपने क्षेत्रों में काम कर रहे हैं उनके लिए भी एक संदेश है कि वह कहीं इसी तरह से समर्पित भाव से काम करते रहें, कभी न कभी उनकी इस मेहनत का, परिश्रम का, समर्पण का पुरस्कार उनको मिलेगा। जैसा मैंने शुरू में कहा था, आज हमारे साथ मीडिया डिपार्टमेंट से, मीडिया से बहुत सारे मित्र जुड़े हुए हैं, तो जो भी इस अवसर पर अपने उद्गार व्यक्त करना चाहें, कोई मन में सवाल हो हमारे एक्सपर्ट्स के साथ वो पूछना चाहे, तो उनसे ये अनुरोध कि वो अपना वीडियो ऑन करें, अपना परिचय दें और अपनी टिप्पणी से हमें मार्गदर्शन दें। और ये मंच चर्चा के लिए खुला है। जी बहुत मुझे, बहुत प्रणाम करता हूँ सर। हाँ बाला लखेंद्र जी, जी सर्वप्रथम माननीय प्रोफेसर संजीव भनावत सर को प्रणाम, भाई जनेंद्र सिंह जी को भी बहुत प्रणाम। शायद उनको याद हो आकाशवाणी भवन में हम सब वॉइस ऑफ अमेरिका के लिए इंटरव्यू में साथ बैठे थे, और फिर तब बहुत लंबी चर्चा हुई थी। और बहुत अच्छा जो मन की बात कार्यक्रम का एक प्रारूप है सर, माननीय प्रोफेसर संजीव भानावत जी, आपने बिल्कुल उसको फॉलो किया। अभी यहाँ पर आपने माननीय श्री जनेंद्र सिंह जी को बुलाया एक सूत्रधार के रूप में, क्योंकि उन्होंने इसके लेआउट से लेके अंतिम अभी जो 100वीं फिल्म प्रसारित हुई है वहां तक की यात्रा में वो सहभागी रहे हैं। और शोधार्थी के रूप में सुरेश वर्मा जी ने बड़े विस्तृत रूप में मन को भी, मन क्या है और फिर कैसे
मन की बात कार्यक्रम को लिया और एक बहुत विस्तृत बहुत सारे आंकड़ों के साथ उन्होंने अपनी बातें रखी। और जैसा कि माननीय प्रधानमंत्री के कार्यक्रम में जो लाभान्वित के रूप में आते हैं, तो ये लाभान्वित भी हमारे साथ सागर नाईक मोदी जी हैं और उन्होंने अपने बहुत बहुत ही अच्छी बात कही जिसको आपने रेखांकित भी किया सर कि मन की बात कार्यक्रम में कोई व्यक्ति जब शामिल हो जाता है तो उसकी खुशी इतनी अधिक हो जाती है कि उनको लगता है कि मुझे पद्मश्री या पद्म पुरस्कार प्राप्त हो गए। ये सच में एक बड़ी बात है। माननीय प्रधानमंत्री जी का कार्यक्रम जब 3 अक्टूबर 2014 को आरंभ हुआ था सर, तो उस पहली कड़ी से लगभग मैं जुड़ा हुआ हूँ। तब मैं तेजपुर केंद्रीय विश्वविद्यालय आसाम में था और फिर वहां से काशी हिंदू विश्वविद्यालय आना हुआ, तो मैं प्रधानमंत्री जी के इस जो कड़ियां हैं उनको मैं विद्यार्थियों के बीच सुनाता था। महीने के अंतिम रविवार को एक कार्यक्रम होता था तो एक समूह को बैठा के हम लोग सुनते थे और उसको उसमें क्या नई बातें हैं। आप यकीन करिए सर कि इन वर्षों में मुझे आप पूरे माह की तिथियां याद हो गई, क्योंकि यकीनन प्रधानमंत्री जी जिस महीने के अंतिम रविवार को चर्चा करते थे उस महीने की जितनी गतिविधियां होती थी, चाहे वो सांस्कृतिक गतिविधि हो, साहित्यिक गतिविधि हो, चाहे देश में कुछ ऐसी चीजों नव निर्माण की जो प्रक्रिया चल रही है, तो उन चीजों को शामिल करना अपने आप में एक बहुत शोध पर कार्य था। और जिसके लिए जयवेंद्र सिंह जी और अभी हाल में मेरी बात उमेश चतुर्वेदी जी से हो रही थी जो उससे जुड़े हुए हैं मन की बात कार्यक्रम की स्क्रिप्टिंग से भी, तो ये एक बहुत बड़ा कार्य था और निश्चित रूप से माननीय प्रधानमंत्री जी इसके लिए बधाई के पात्र हैं। जब 100वीं कड़ी का प्रसारण हो रहा था तो मुझे प्रेस इंफॉर्मेशन ब्यूरो से एक फोन आया कि अगर आप चाहें तो अपना एक बाइट उसको प्रेषित करें, तो उसको मैंने प्रेषित किया था और पीआईबी के कई प्लेटफॉर्म पर उसे प्रसारित किया गया था। वो मैं ये कहना ये चाह रहा था सर कि जो प्रधानमंत्री का ये जो 100वीं कड़ी का कार्यक्रम है जिसकी चर्चा आरंभ में आपने की और आपने कहा कि दुनिया भर के देशों में यदि आप देखें तो कुछ कड़ियों को, जैसे आपने कहा कि 40 कड़ियों का प्रसारण हुआ अमेरिकी प्रधानमंत्री राष्ट्रपति जी द्वारा और फिर जापान के एक का भी नाम आपने लिया होंगे, लेकिन ऐसा कहीं पूरे दुनिया के देशों में नहीं हुआ है। मैं ये मानता हूँ कि जितने शिक्षण संस्थान है खासतौर से मास कम्युनिकेशन और जर्नलिज्म की पढ़ाई हो रही है, जो लोग इस दिशा में है इसको कड़ियों में 10-10 की कड़ियों में सुने और विद्यार्थियों को बताएं कि संप्रेषण जिसकी बात अभी भाई सुरेश वर्मा जी कर रहे थे कैसे टॉप टू बॉटम और बॉटम अप जो अभी हमारा ये अप्रोच हुआ है उस अप्रोच के बारे में, तो ये हम प्रधानमंत्री जी के मन की बात कार्यक्रम से सीख सकते हैं, जान सकते हैं। और यदि मैंने ये कहा कि यदि किसी को भारत वर्ष के बारे में जानना हो, भारत देश भारत के गाँव के बारे में जानना हो, भारत की संस्कृति के बारे में, सभ्यता के बारे में, तो वो जैसे भारत की खोज पंडित जवाहरलाल नेहरू जी की कृति है, तो ये जो मन की बात है वो माननीय प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी की कृति है जो युगों युगों तक भारतीय युवाओं को नहीं दुनिया भर के जो कम्युनिकेटर हैं संप्रेषण के क्षेत्र में उन्हें वो प्रोत्साहित करते रहेंगे। और एक बार पुनः मैं प्रोफेसर संजीव भनावत जी को इस बहुत ही अच्छे महत्वपूर्ण कार्यक्रम के लिए 80वीं कड़ी है और हम लोग चाहेंगे कि आपकी 100वीं कड़ी हो और हम लोग आपके लिए बहुत सारी शुभकामनाएं प्रेषित करते हैं। भाई जनेंद्र सिंह जी को बहुत बहुत प्रणाम और जितने यहाँ हमारे अग्रज हैं सबों को प्रणाम। भाई चंदन जी भी हैं, बहुत दिनों के बाद गुवाहाटी से उनका दर्शन हुआ, जब मैं तेजपुर केंद्रीय विश्वविद्यालय में था तो अक्सर मिलना होता था, आज सैट के माध्यम से उनका दर्शन हुआ, सबों को बहुत बहुत प्रणाम। और निश्चित रूप से ये जो मन की बात कार्यक्रम है भारतीय इतिहास में जब भी कभी आगे कुछ लिखा जाएगा तो ये अपने आप में एक मील का पत्थर होगा और युवाओं के लिए एक प्रेरणा स्रोत होगा। बहुत बहुत धन्यवाद सर। चलिए धन्यवाद बाला लक्ष्मेंद्र जी। डॉक्टर गोस्वामी जी यदि मुझे सुन रहे हो तो गुवाहाटी यूनिवर्सिटी में मास्कॉम डिपार्टमेंट के हेड है। हाँ डॉक्टर चंदन कुमार गोस्वामी आप कुछ कहेंगे? सर सुन पा रहे हैं मेरा बात? हाँ जी सुन पा रहे हैं। हाँ हाँ सर, सर ये आलोचना जो हुई है ये तो आई थिंक इट्स अ वेरी वन ऑफ द वेरी गुड इनिशिएटिव एक्चुअली, क्योंकि मन की बात हम लोग सुन रहे हैं लेकिन मन की बात के आलोचना नहीं हो रहा है अभी तक। ये शायद एक आलोचना का द्वार जो है ना वो खुल लिया है अभी, शायद दूसरी यूनिवर्सिटी में भी कोई कई यूनिवर्सिटी में भी इसके बारे में आलोचना होगी, चर्चाएं होगी या शोध पत्र निकले जाएंगे। तो ये असल में होना था, ये पहले ही होना था,
लेकिन अभी जो है ये स्टार्ट हुआ है, ये बहुत बड़ी बात है। दूसरी बात ये है कि सर आज जो कुछ भी हमने सुना है मन की बात की जो अंदर की बात है वो सुन के हमको ऐसे लग रहा है कि हाँ ये तो एक बड़ी कमाल की चीज प्रधानमंत्री जी ने कर दिया है। क्योंकि रेडियो एक समय में जो वो निगेटिव में गति कर रहे थे, तो अभी उसी रेडियो को लेके सिर्फ इंडिया में ही नहीं भारत के बाहर में भी जो है मन की बात का जो विस्तार हुआ है वो शायद एक अपने आप जो है ना एक बहुत बड़ी विस्तृति है, उसका एक बहुत बड़ी लक्ष्य जो है ना पूर्ण हुआ है। एक बात हम कहना चाहते हैं कि मन की बात का ये जो जो कुछ भी खंड अभी तक निकाले हैं इसका जो है अगर YouTube में हो या कोई भी डिजिटल माध्यम में हो हम लोग अगर पुनः पुनः उनको जो है सुन सकते हैं तो ये एक बड़ी बात होंगे। और दूसरी बात यह भी है कि इसके बारे में जो है ना हम लोगों को और चर्चा करना चाहिए, क्योंकि चर्चा के माध्यम से जो है ना ये मन की बात का जो गहराई है जो उसका असल उद्देश्य होता है वो उद्देश्य जो है ना वो पूर्ण हो जाए। आपको बहुत बहुत बधाई सर, क्योंकि ये भी आपका भी ये एपिसोड जो है ना अभी सततम एपिसोड होने जा रहा है सर, और कुछ ही सप्ताहों का जो है हम लोग का मतलब रुकना है, क्योंकि कुछ ही सप्ताह जाने के बाद ही आपका भी ये 100 एपिसोड हो जाएंगे। आपने भी इतने सरलता से इतने मतलब लगाव से जो है ये सब किया है तो ये भी हम लोग के लिए एक आश्चर्य की बात होता है, क्योंकि हम लोग का एज जो है आपका एज तो कम से कम दुगना तो नहीं है लेकिन बहुत ज्यादा है, तो आप अभी भी जो है ना ये उम्र में भी आप जो है इतना मतलब सक्षम है, इतना आप कर रहे हैं लगातार कर रहे हैं, तो सर आपको भी बधाई है। गोस्वामी जी बहुत बहुत धन्यवाद, लेकिन एक अनुरोध की उम्र का एहसास मत कराया कीजिए, हम तो अभी भी 16 साल के मानते हैं, बाकी सब अनुभव है। सर आपको धन्यवाद, आपका तो उम्र अभी चंदन जी जो अभी तक 100 एपिसोड प्रसारित हुए हैं मन की बात के, वो असल में एक तो ये है कि वो प्रेस जो पब्लिक प्लेटफॉर्म्स हैं डिजिटल प्लेटफॉर्म्स उस पर भी अवेलेबल हैं पूरे 100 के 100 एपिसोड। वैसे भी अगर आप चाहेंगे तो हम उसका पीडीएफ भी भेज सकते हैं। दूसरा ये है कि उसको पुस्तक के रूप में छापा जा चुका है। तीसरी बात यह है कि उसके अब जो क्षेत्रीय भाषाओं में जो 22 भाषाएं हैं उन भाषाओं में भी उसका अनुवाद जो प्रसारित हुए हैं उनका उसको भी एक पुस्तक के रूप में तैयार करके उसको भी पब्लिश करवाने की प्रक्रिया चल रही है। तो वो हर रूप में मन की बात ऑडियो के फॉर्मेट में, वीडियो के साथ ऑडियो की फॉर्मेट में जो टेलीविजन चैनल्स पे प्रसारित होता है उसका ओरिजिनल जो हिंदी में है वो अंग्रेजी में है वो और अन्य भारतीय भाषाओं में, वो सभी जो है वो प्रकाशित होने की प्रक्रिया में है और उपलब्ध भी है सार्वजनिक प्लेटफॉर्म पर, तो आप उसका उपयोग कर सकते हैं जिस रूप में भी चाहें। तो हमारे साथ बेंगलोर से डॉक्टर तुलिका विविध रंगा भी हैं जो स्वयं एक कवित्री भी हैं, वो कुछ कहना चाहती हैं, और उसके बाद डॉक्टर दिलीप कुमार। हाँ तुलिका जी मुझे यदि आप सुन रही हैं। जी नमस्कार सर, मेरी आवाज आ रही है सर? हाँ जी हाँ जी। पहले तो बहुत ही अच्छा ये कार्यक्रम रहा सर, बहुत ही नॉलेजेबल था, और ये जो तीनों गेस्ट थे वो बहुत ही ज्ञान मिला इनसे, और क्योंकि जयरिंद्र सर से काफी अंतरंग रूप से जुड़े हुए हैं तो मन की बात की जो मन की तरंगे हैं उनको हमें जानने का मौका मिला, तो इसके लिए सर संदीप सर आपको बहुत सारा धन्यवाद। दूसरा सुरेश वर्मा सर की मैं स्टूडेंट रह चुकी हूँ तो मुझे बड़ा अच्छा लगा उनको दोबारा इस तरीके से प्लेटफॉर्म पर सुनना, और चूंकि सागर इतने पर्सनल होकर के बात कर रहे थे कि मुझे एक कविता याद आई जो मैंने कभी 10th-12th में पढ़ी थी, मुझे अगर याद है सही से तो गिरजा कुमार माथुर ने लिखा था ढाक बनी। तो ढाक बनी में क्या होता है कि गिरजा कुमार माथुर लिखते हैं कि लाल पत्थर लाल मिट्टी लाल कंकड़ लाल बजरी फिर खिलेंगे झाक के वन फिर उठेगी
फाक कजरी। तो इस तरीके से सागर ने कहा कि मैं लाल मिट्टी का फूल हूँ जो खिल रहा हूँ। तो बड़ा ही अच्छा लगा उनका उनका के जो ये अनुभव थे। और चूंकि मैं एकेडमिक से जुड़ी हुई हूँ, तो सर मैं आपको बताऊं कि हमने अपने जो पूर्व विश्वविद्यालय बिरला ग्लोबल विश्वविद्यालय में जब मैं थी, तो हमने रेडियो के सिलेबस में करिकुलम में मन की बात को जो है एक पूरा एक यूनिट दिया हुआ था, और वो आता भी था प्रश्नों में। तो ये बड़ा ही अच्छा एक प्रयास हम लोगों ने वहां पर किया था। और चूंकि प्रधानमंत्री जी का जो मुझे ऐसा लगता है, ये छोटा सा एक ऑब्जर्वेशन है कि किसी देश के प्रधानमंत्री के जो इस तरीके के कार्य हैं, उस पर अगर वेबिनार हो रहा हो और उसको शिक्षाविद डिस्कस कर रहे हैं और उसको करिकुलम में लाने की बात कर रहे हैं, तो ये अपने आप में बहुत बड़ा अनपॉलिटिकल अप्रोच है। तो वो बहुत महत्व रखता है। बस यही सर, ये थोड़ी छोटी बहुत ऑब्जर्वेशन थी जो मैं शेयर करना चाहती थी। धन्यवाद तुलिका जी। धनंजय जी, एक सवाल चैट बॉक्स में है कि पर एपिसोड इस पे प्रोडक्शन पे कितना खर्चा आता है, क्योंकि मैं अभी कहीं देख रहा था, खबर पढ़ रहा था कुछ दिन पहले, किसी ने यह आरोप लगाया है कि इस पे इतने करोड़ रुपए खर्च किए गए और शायद उन पर कोई लीगल कार्रवाई भी की जा रही है, एफआईआर वगैरह लॉन्च हो गई है, तो इस बारे में भी आप कुछ टिप्पणी करना चाहें तो। जी जी, मैं एक्चुअली तरुण जी का ये सवाल है, मैं देख रहा था और मैं सोच रहा था कि काश मुझे मौका मिले इस बात पर कुछ रोशनी डालने का, क्योंकि उन्होंने पूछा है। देखिए, ये इसकी प्रोडक्शन की जो प्रक्रिया है और इसमें जो लोग जुड़े हुए हैं, मतलब 99% लोग जो हैं वो स्टाफ के हैं ऑल इंडिया रेडियो के या दूरदर्शन के। इसमें रिकॉर्डिंग जो होती है मन की बात की, उसकी प्रोडक्शन जो होती है, पोस्ट प्रोडक्शन का काम होता है, फिर उसका स्क्रिप्टिंग होती है, फिर उसको बाकी सारे स्टेशन को भेजा जाता है। ये 48 घंटे के अंदर अंदर ये सारी चीजें दिन रात काम होता है, मतलब 48 घंटे में कोई ब्रेक नहीं होता, कंटिन्यूअस काम हो रहा होता है, क्योंकि लगभग 24-26 घंटे यहाँ लगते हैं उसको फाइनल स्क्रिप्ट तैयार होने में, प्रोडक्ट तैयार होने में, फिर उसको हिंदुस्तान के सारे जो कैपिटल स्टेशन हैं, जहां जहां जो भाषाओं का अनुवाद होना वहां वहां उसको भेजा जाता है। तो सिर्फ और सिर्फ जहां आवश्यकता होती है वहां अनुवाद के लिए बाहर से किसी की बुकिंग की जाती है, वरना जो जो पढ़ा जाता है, जो पढ़ते हैं वो लोग, वो स्टाफ के लोग हैं, हमारे अपने स्टाफ के लोग हैं, जो उसकी प्रोडक्शन में इन्वॉल्व होते हैं वो सारे स्टाफ के लोग होते हैं, तो इसलिए प्रोडक्शन कॉस्ट जो है उसकी बहुत कम है। लेकिन बल्कि उसकी वजह से आकाशवाणी को अर्निंग बहुत हुई, लगभग ये 35 से 40 करोड़ रुपए का की एक्स्ट्रा अर्निंग उस दौरान में, खासतौर पर जब कोविड के पीरियड में, शुरुआती दौर से लेकर कोविड तक का जो काल रहा है। तो इसके बारे में लोगों ने आरटीआई की है सवाल, इसमें पार्लियामेंट में भी अनुराग ठाकुर जी जो कि सूचना प्रसारण मंत्री हैं, उन्होंने भी जब संसद में सवाल पूछा गया था तो इस पर उन्होंने पूरे फैक्ट्स के साथ उसको वहां पर रखा हुआ है और वो चीजें सार्वजनिक प्लेटफॉर्म पर उपलब्ध हैं। तो लेकिन ये कि प्रोडक्शन कॉस्ट तो मतलब यूं समझे कि सब चूंकि इन हाउस प्रोडक्शन है ये, तो इसलिए उसकी प्रोडक्शन कॉस्ट एज सच कुछ है नहीं, बहुत मिनिमल है। चलिए, डॉक्टर दिलीप कुमार, भारतीय जनसंचार संस्थान के जर्नलिस्ट कॉन्फ्रेंस सेंटर पे आप इसमें असिस्टेंट प्रोफेसर के रूप में काम कर रहे हैं। दिलीप जी, आप कुछ कहना चाहेंगे? जी सर्वप्रथम तो गुरुदेव आपको प्रणाम, क्योंकि आप हमारे पोस्ट डॉक के दौरान हमारे गुरुदेव रहे हैं, उसके पहले से मैं आपको लगभग 10 वर्ष पहले से जानता हूं, और जिस सहजता से और जिस सारगर्भित ढंग से आप इस तरह के प्रोग्रामों को पूरा कर पाते हैं वो अपने आप में सीखने और समझने के लायक है। दूसरा जो आकर्षण का केंद्र था इस पूरे विषय को लेकर के, वो जनेंद्र जी थे, क्योंकि मैं जब भी इनसे मिलता हूँ या जब भी इनको सुनता हूँ अपने आप में वो बड़ा इंस्पायरिंग है। मैं अपने आप को रोक नहीं पाया, मुझे कहीं जाना था लेकिन मुझे लगा कि आपको सुनना है तो मैं रोक नहीं पाया अपने आप को, पर स्पेशल मैंने रजिस्ट्रेशन कराया और करा करके, हालांकि गुरुदेव का लिंक हमेशा से आता है लेकिन कुछ व्यस्तताएं रहती है निजी कारणों से, मैं उसे बाद में सुनता हूं, लेकिन आज के विशेष कार्यक्रम के लिए मैंने सारे कार्यक्रम रद्द किए और मैंने आपको सुनने के लिए मात्र आया। और दूसरे हमारे एक मित्र कम बड़े भाई हैं सुरेश वर्मा जी, ठीक बात है गुरुदेव ने कहा कि हम लोग माउंट आबू में मिले थे और वहां से अनवरत उनसे संपर्क जारी है, मेरी भी पहली मुलाकात वहीं पर हुई थी, और अपने कई कारण हैं जो इस प्लेटफॉर्म से जुड़ने का एक वजह देता है, अर्थ देता है। मन की बात की जहां तक बात है, स्वाभाविक रूप से वो बहुत ही ज्यादा ज्ञान वर्धन का काम करता है, और जब से मैं जम्मू में हूँ यहाँ पर जिस तरीके से मन की बात को लेकर के अप्रोच है, मैं अभी कुछ दिन पहले श्रीनगर गया था, वहां पर कुछ लोगों से मेरी बात हुई, और श्रीनगर में जिस तरीके से मन की बात को लेकर के आम जन में एक उत्सुकता है,
जिस तरह से लोग उसको सुनते हैं, समझते हैं और उस अप्रोच को आत्मसात करने की कोशिश करते हैं, अपने आप में सीखने और समझने के लायक है। जनरल जी को ये सब बातें पता है क्योंकि कश्मीर में जिस तरीके से इसका प्रभाव है और उसका एक नया आर्थिक स्वरूप देखने को मिल रहा है, इस आर्थिक स्वरूप को अगर उस दृष्टि से देखा जाए कि किस तरीके से आर्थिक समृद्धि में एक टूल्स की तरह मन की बात का उपयोग किया जा सकता है, ये बड़े बड़े अर्थशास्त्री भी इस बात को अब मानने लगे हैं और उस पर बहुत सारे अध्ययन हो चुके हैं और हो भी रहे हैं। तो मुझे लगता है कि इन तीन चार वजहों से बहुत ही सारगर्भित रहा आज का प्रोग्राम और जिस तरीके से पूरे प्रोग्राम को सजोया और सवारा गया है वो अपने आप में समझने लायक है। और खासकर जिस तरीके से अभी बालाजी को मैंने सुना कि किस तरीके से शुरू से लेकर के अब तक के सारे चीजों को बिल्कुल टिप्स पे रखे हुए हैं, तो ये इंस्पायर करता है कि हम लोग इस क्षेत्र में कुछ विशेष कार्य करें। और रेडियो के लिए तो हमेशा ही मैं पैशनेट रहा हूँ, मेरा रेडियो के प्रति आकर्षण। जनन जी की बातों अगर मानूं, और मैं दिल्ली में था तो उन्होंने एक बात कही थी कि जो एक बार रेडियो पे काम कर लेगा, जो उस आकर्षण को समझ लेगा, वो अन्यत्र शायद ही उसको अच्छा लगे। तो मुझे लगता है कि अपने आप में ये बहुत बड़ी बात है और स्वाभाविक सी बात है कि मुझे वही आकर्षण आज भी दिखाई पड़ता है। और आने वाले दिनों में जिस तरीके से रेडियो के विभिन्न रूप बदल रहे हैं, आकर्षण का केंद्र बढ़ेगा और आने वाले दिनों में मन की बात का अलग अलग डायमेंशंस भी अलग अलग राष्ट्रों में दिखना थोड़ा थोड़ा शुरू हो चुका है और भी आगे शुरू होगा, और ये मुझे पूरा यकीन है। इन्हीं शब्दों के साथ आपने मुझे अवसर दिया और आज सुनने का अवसर खासकर बिजेंद्र जी को, सुरेश जी को दिया, बहुत बहुत धन्यवाद, बहुत बहुत आभार। चलिए धन्यवाद दिलीप जी। धनंजय जी, एक सवाल और है आपके लिए कि आकाशवाणी तो लोकप्रिय हो रही है और अर्निंग हो रही है जैसा आपने कहा, लेकिन सामुदायिक रेडियो क्यों नहीं पनप पा रहे हैं? हालांकि थोड़ा विषयांतर है, लेकिन फिर भी डॉक्टर राखी गुप्ता का सवाल है, कुछ आप कहना चाहें। देखिए, सामुदायिक रेडियो सर, चूंकि आकाशवाणी या जो सरकार का जो मीडिया प्रसार भारती है, जो दूरदर्शन और आकाशवाणी, उससे एक अलग तरह का वो तंत्र है, एक सिस्टम है, और वो जो शैक्षणिक संस्थाएं हैं या जो निजी संस्थान हैं उनके पास वो, उन्होंने उसको ले रखा है या उसको चलाते हैं। उनको चलाने के लिए देखिए क्या है कि मुझे ये लगता है कि हम उसमें उसकी पूरी परिकल्पना को हम अगर ठीक से समझें तो उसके सीमित दायरे में बहुत बड़ी व्यापक उपयोगिता है। कार्यक्रमों की गुणवत्ता अगर हम अच्छा रखते हैं, उसकी कंटेंट हम अच्छा रखते हैं, प्रेजेंटेशन अच्छी नहीं है तो कोई सुनने के लिए तैयार नहीं होगा। मैं जहां भी जाता हूं हिंदुस्तान में, मैं वहां के लोकल कम्युनिटी रेडियोस को मॉनिटर करके सुनता हूं, इसलिए कि वो किस तरह का प्रोग्राम कर रहे हैं, कैसा प्रोग्राम कर रहे हैं। ज्ञानवर्धक प्रोग्राम होते हैं पर प्रस्तुति की शैली अच्छी नहीं होती, इसलिए कोई मतलब उसके सुनने के वाले लोगों की संख्या बहुत कम हो जाती है। जिनके लिए वो कार्यक्रम है, मान लीजिए किसी यूनिवर्सिटी का अपना चैनल है, सुनने जिनके लिए वो कार्यक्रम है वही नहीं सुनते हैं, तो बाकी से कैसे अपेक्षा की जा सकती है। तो मुझे लगता है सबसे महत्वपूर्ण चीज ये है कि कार्यक्रमों की गुणवत्ता और उसकी प्रस्तुति की शैली में इनोवेशन, कुछ नवाचार करने की जरूरत है। आप घिसे पीटे फॉर्मेट को लेके आप हर जगह उसको फिट नहीं कर सकते, तो ये एक बेसिक चीज है। उनके पास संसाधनों की ऐसी कोई कमी नहीं है, क्योंकि जो मान लीजिए विश्वविद्यालय, दिल्ली यूनिवर्सिटी का जो कम्युनिटी रेडियो है उसका अपना बजट है, हर जगह के अपने अपने बजट है प्रॉपर, और जो निजी संस्थान है जिनके अपने रेडियो, कम्युनिटी रेडियो चैनल है, उनका भी अपना बजट है उसके लिए। लेकिन उसके उसके उसका कॉन्सेप्ट, उसका डिजाइन, उसका फॉर्मेट और उसकी डिलीवरी, इन चीजों को लेकर प्रोफेशनल ढंग से काम नहीं हो रहा है, इसलिए उसकी लोकप्रियता नहीं हो पा रही है, मेरा ये मानना है। जी, अब अंत में एक सवाल हमारे एक पूना के शोधार्थी है जयवीर सिंह, यदि वो कुछ कहना चाहे। नमस्ते सर, सभी को नमस्ते। वीडियो थोड़ा बाद में करूंगा, चलो सवाल करने का। सर, मेरा एक पहला ये सवाल है कि जैसे छोटे बच्चे से लेकर बड़े बूढ़े तक का मन की बात में सबका जिक्र होता है, ये समाज के कौन से तबके के लिए सबसे ज्यादा उपयोगी है, और क्या भविष्य में आने वाली दूसरी सरकारें भी इस माध्यम को अपनाती रहेगी, क्या ऐसी उम्मीद है? जी जयवीर जी, अच्छा मैं इसके बारे में मैं बोलता हूँ क्योंकि अभी एक्सपर्ट पैनल से कोई, देखिए क्या है जयवीर जी, भविष्य में कोई आने वाली सरकारें क्या करेंगी ये तो उनके ऊपर निर्भर करता है, लेकिन एक बात मेरा मानना ये जरूर है कि इस मन की बात ने इतना गहरा प्रभाव छोड़ दिया है या पैदा किया है कि अब मुझे लगता है कि भविष्य में
सेम अगर इसी तरह का इसी स्वरूप में ना सही लेकिन किसी न किसी स्वरूप में ये प्लेटफॉर्म इस रूप में इस्तेमाल किया जाता रहेगा, क्योंकि क्या है कि आने वाली सरकारें अगर इसी तरह की इसको कंटिन्यू करेंगी तो ये भी लोग कहेंगे कि देखिए उन्होंने उनकी परंपरा या उनकी विरासत को इस तरह से इस्तेमाल किया। तो लेकिन ये कि प्रभाव बहुत ज्यादा गहरा दिख रहा है इसलिए वो करेंगी, मेरा ये मानना है। दूसरा ये मानना है कि ये किस वर्ग आप कह रहे हैं समुदाय या वर्ग, मैं एक चीज मानता हूं इसके लिए सिर्फ ये नहीं है कि आकाशवाणी से इसका प्रसारण होता है और इसको प्रसारित करके छोड़ दिया जाता है कि जिसने सुना सुना जिसने नहीं सुना नहीं सुना। ये पूरा एक सिस्टम एक मैकेनिज्म डेवलप किया गया है सरकारी स्तर पर गैर सरकारी स्तर पर और डिजिटल प्लेटफॉर्म्स पर कि लोग जब इसका प्रसारण होता है मन की बात का तो समूहों में बैठकर सुनते हैं। बहुत लगभग 30-32 ये आंकड़े आए हैं रिसर्च में जिसका जिक्र शुरू में प्रोफेसर साहब ने किया मानवत साहब ने कि 30-32% के करीब लोग हैं जो इसको अपने अपने घरों में सुनते हैं लेकिन बड़ी संख्या ऐसे लोगों की है जो समूह में सुनते हैं। मान लीजिए पंचायतों में या ब्लॉक स्तर पर जिला स्तर पर जो संगठन या पार्टी या इस तरह के प्रयास होते हैं उनकी तरफ से पहल होती है, हमारे केंद्रों में होते हैं इस तरह से लोग इकट्ठे होकर सुनते हैं। तो ये चूंकि हर वर्ग के लिए और यहां तक कि जो हमारी प्रशासनिक तंत्र है जो ब्यूरोक्रेसी है जो जो प्रशासनिक संचालन करती है सभी योजनाओं को क्रियान्वित करती है वो लोग भी बहुत ध्यान से इस चीज को सुनते हैं क्योंकि उसमें प्रधानमंत्री जिन बातों की तरफ इशारा करते हैं या कहते हैं उस पर तुरंत आपने देखा होगा या ऑब्जर्व किया होगा उस पर तुरंत कार्रवाई शुरू हो जाती है। उदाहरण के लिए दिव्यांग शब्द पहली बार मन की बात में ही प्रधानमंत्री जी ने उल्लेख किया था कि हम क्यों उन्हें विकलांग कहें, हम दिव्यांग क्यों नहीं कह सकते उनको, इस बात का उल्लेख किया और उसके बाद ही तुरंत सरकारी सिस्टम में इस बात को अडॉप्ट करके उसी के अनुरूप उसकी नोटिफिकेशन हुई। तो जो टॉप क्लास ब्यूरोक्रेसी से लेके ग्रास रूट लेवल तक मुझे लगता है कि संख्या कम ज्यादा थोड़ी बहुत हो सकती है लेकिन हर वर्ग हर समुदाय इसको सुनता है, भले वो उस समय ना सुने तो बाद में सुने अपनी सुविधा के हिसाब से, लेकिन फिर भी बहुत बड़ी संख्या ऐसे लोगों की है, बहुसंख्यक लोग हैं जो सुनते हैं इन चीजों को और हर वर्ग के लोग सुनते हैं। जी धन्यवाद सर। एक अशोक कुमार जी का इसमें हैंड रेस है, वो कुछ कहना चाहें। अशोक कुमार जी। जी सर, सभी को नमस्कार, विद्वान जनों को, बुद्धिजीवी गुरुजनों को, संजीव सर, ज्ञानेंद्र सर, सादर प्रणाम, चरण वंदना सर जी। और सर सबसे पहले तो मैं बधाई देना चाहूंगा सर आपको और बहुत बहुत धन्यवाद भी करना चाहूंगा क्योंकि आपने इतना ज्ञानवर्धक कार्यक्रम चला रखा है सर और हम सब लाभान्वित हो रहे हैं और YouTube के माध्यम से भी और भी साथी बहुत सारे लोग इसे लाभान्वित हो रहे हैं सर। तो सबसे पहले तो आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद सर इसके लिए। और सर अभी एक साथी ने प्रश्न किया था कि भी जो कम्युनिटी रेडियो है वो इतने प्रभावी क्यों नहीं हो रहे। तो सर मैंने ना जो मैनेजमेंट पर स्टडी करी है रेडियो के, तो उसमें प्राइवेट कम्युनिटी और जो गवर्नमेंट रेडियो है इन पर मैंने स्टडी करी है। तो उसमें जो अभी गवर्नमेंट की गाइडलाइन आई है, पहले जो कम्युनिटी रेडियो थे उस पर 5 मिनट का समय था सर एडवर्टीजमेंट का मैक्सिमम, और अब उसको बढ़ाकर 1 तो 7 मिनट का कर दिया गया है। उसके साथ ही जो स्कूल के हैं यूनिवर्सिटी के जो रेडियो स्टेशन है कम्युनिटी रेडियो स्टेशन उन वो आसानी से रेडियो को चला सकते हैं क्योंकि उनके पास बजट है। जिन संस्थाओं के पास बजट नहीं है उनको रेडियो स्टेशन को रन करने में बहुत बड़ी मुश्किलें आती हैं। और उसके साथ ही सबसे बड़ी समस्या जो कम्युनिटी रेडियो स्टेशन के स्टडी में मैंने देखी है कि जो कम्युनिटी का पार्टिसिपेशन है वो बहुत कम है सर, जबकि सबसे ज्यादा 50% कम्युनिटी का पार्टिसिपेशन होना चाहिए, वो जो कम्युनिटी के लोग हैं वो पार्टिसिपेट नहीं कर पा रहे हैं। और कुछ जैसे अभी मेवात अल्फाजे मेवात में मैंने वहाँ के जो डायरेक्टर हैं उनके मैनेजमेंट का इंटरव्यू किया था, तो उन्होंने बताया कि बहुत सारी जो संस्थाएं हैं वहां से भी उन्हें ग्रांट मिलती है। तो अलग अलग एस्पेक्ट हैं। सबसे बड़ा जो सिस्टम है सर वो रेवेन्यू का सिस्टम आता है, तो रेवेन्यू की सबसे बड़ी दिक्कत आती है। तो उसके कारण कहीं ना कहीं मुझे लगता है जो एडवर्टीजमेंट है कम्युनिटी रेडियो स्टेशन पर वो एडवर्टीजमेंट नहीं मिल पाती, जिसके कारण सबसे बड़ी समस्या उनके साथ क्या रहती है कि जो स्टाफ है उनके पास वो नहीं मिल पाता। और किसी भी स्टेशन को चलाने के लिए कम से कम आपको 3-4 RG तो चाहिए चाहिए, जो कम से कम पूरे दिन में 1-2-3 शिफ्ट में काम कर सकें और जो आम लोगों को ट्रेनिंग दे सकें। तो इसके कारण कहीं ना कहीं कम्युनिटी रेडियो स्टेशन लोगों तक अपनी पहुंच नहीं बना पा रहा सर। तो आज का जो व्याख्यान है गुरु जी का, जैनेन्द्र सर का, सच में बहुत मतलब आनंद आ गया सर,
बहुत बहुत धन्यवाद सर आपका, संजीव सर बहुत बहुत धन्यवाद सर। अच्छा सुरेश वर्मा जी मुझे दिखाई दे रहे हैं, आप कुछ कहना चाहेंगे समापन में, जो भी सवाल जवाब हुए बहुत संक्षेप है क्योंकि लगभग ढाई घंटे हो गए हैं, अब इसे अपन समाप्ति की ओर ले जाएंगे। बस मैं एक छोटी सी ऑब्जर्वेशन इसमें कहना चाहूंगा कि जो कम्युनिटी रेडियो की जो बात चल रही है उसमें एक सबसे इम्पोर्टेंट चीज जो मिस की जाती है वो है पैशन। पैशनेट होकर नहीं चलाए जा रहे। अगर मान लीजिए पैशनेट होकर जो कम्युनिटी रेडियो चलाया जाता है उसके सामने ये सब दिक्कत नहीं आती है। तो हमारा जो इसमें कोई भी अगर रेडियो स्टेशन चलाना है तो उसका एक बहुत इंपॉर्टेंट एलिमेंट जो है वो पैशनेट होना है। जैनेंद्र जी जानते हैं कि जो भी रेडियो स्टेशन एक या जो भी आरजे एक पैशनेट होता है उसकी टीआरपी हमेशा ऊपर जाती है। तो चाहे वो आरजे है चाहे वो रेडियो स्टेशन है तो उसको एक पैशनेट होकर बात करनी पड़ेगी, अगर वो नहीं होता है। और सेकेंडली एक रिसर्च भी कि लोग क्या चाहते हैं, यदि वो इस बात को अगर ध्यान दे तो मुझे विश्वास है कि कोई भी कम्युनिटी रेडियो बहुत अच्छे से चल सकता है। शुक्रिया। ये दयानंद कात्यान जी भी शायद कुछ कहना चाहते हैं, इनका भी बहुत बहुत है आभार आपको भी जी, जितेंद्र जी को भी। जिस तरह महर्षि वाल्मीकि जी ने रामायण रची इसी तरह आज आपने जितेंद्र जी के हमें और इस देश को दर्शन करा दिए, इसके लिए मैं कम्युनिकेशन टूडे और आप सब आयोजकों का बहुत बहुत आभार व्यक्त करता हूँ, धन्यवाद। चलिए थैंक यू। और लास्ट में मेरे ख्याल सागर जी भी कुछ कहना चाहें, ये भी हमारे आज के एक्सपर्ट है। सागर बोले जी कुछ आवाज आ रही है, सुन पा रहे हैं आप? सभी को मेरा धन्यवाद कि हम लोगों को सुना इतना देर से, मतलब हम लोगों का पेशेंस से आप लोगों ने हम लोगों को देखा सुना, तो और ऐसे ही मतलब प्यार और आशीर्वाद बना रहे और इस तरह का प्रोग्राम ऐसे सब आप लोगों बड़े बुजुर्ग लोग हैं ये लोग मतलब सपोर्ट कर रहे हैं यंगस्टर लोगों को, तो ऐसे ही प्यार बना रखे यही आशीर्वाद मांगता हूँ। नमस्कार। चलिए मेरे ख्याल अब इसको अपन समापन की ओर ले जाते हैं, काफी समय हो गया है। नमस्कार सर। नमस्कार संजीव सर। नमस्कार। हाँ जी नमस्कार। कौन नेहा? अच्छा। आपके दर्शन दुर्लभ हो गए हनुमान जी। अच्छा। बहुत बहुत नमस्कार। और मेरा सर ये कहना है कि दिव्यांग जन के ऊपर जो रिक्रूटमेंट पर एक असिस्टेंट प्रोफेसर ने आवाज उठाई थी मन की बात के लिए, उन्होंने कई पत्र भी लिखे, ट्विटर भी किया, इंस्टाग्राम भी किया, कई तरह से सोशल मीडिया के माध्यम से चर्चाएं की। आज आप लोगों का बहुत बहुत आभार, आप लोगों ने थोड़ा कनिष्ठ चर्चा तो की दिव्यांग जन की, पूरी तो नहीं कहूंगी मैं, बस ये है कि मेरी ये संतुष्टि नहीं है इस आवाज को उठाया जाए अगले एपिसोड में, अगले प्रोग्राम में। इसलिए आप सभी से निवेदन है कि आप लोग भी कोशिश करें। धन्यवाद सर जी। जी थैंक यू। चलिए अब मैं वोट ऑफ थैंक्स के लिए डॉक्टर उषा सानी से अनुरोध करूंगा कि वे सभी का आभार प्रदर्शन करें। डॉक्टर उषा सानी। थैंक यू सर। सुरेश जी टॉक्ड अबाउट पैशन और सागर जी और जैनेन्द्र जी obviously unique in their own styles with a beautiful smile. आप ही लोगों को dedicate कर रही हूँ, कुछ lines हैं, कुछ पंक्तियाँ हैं मेरी, गौर फरमाइएगा, probably इस मन की बात से कुछ जुड़ पा रही हैं और पहली बार ये मौका मुझे मिल पा रहा है कि ये टॉपिक ऐसा संजीव सर ने ले लिया कि मैं इन पंक्तियों को साझा कर पा रही हूँ, अदरवाइज my lines are always with the other kind of stuff. कुछ विषय जो है वो बहुत सरल सा है और शायद आप सभी के दिल को छुएगा। मुस्कुरा कर मुस्कुरा दिया करो, यूं ही बेवजह तुम मुस्कुरा कर मुस्कुरा दिया करो। इन पंक्तियों को पढ़ मेरी हर बार मंद मंद मुस्कुरा दिया करो। हो खफा औरों से मगर साथ मेरे खिलकर मुस्कुरा दिया करो। आंधी तूफान तो छट ही जाएंगे, तुम केवल मुस्कुरा दिया करो। रकीबों को भी माफ कर हल्का सा तुम मुस्कुरा दिया करो। साजिशों की साजिशों पर गहराई से तुम मुस्कुरा दिया करो। मंजिल के टेढ़े मेढ़े हर मोड़ पर हौले से
तुम मुस्कुरा दिया करो, मुस्कुराने की जंग छेड़ो और मुस्कुरा कर मुस्कुरा दिया करो। बहुत सुंदर, थैंक यू सो मच सर। आई जस्ट बिलीव व्हेन वी टॉक अबाउट एनीथिंग फ्रॉम विच इज रिलेटेड टू इमोशंस, हम जब मन की बात करते हैं तो बहुत सारी चीजें, जैसे सर ने कहा, वर्मा सर ने कहा कि पैशन, सो दैट पैशन इज विच कम्स फ्रॉम विद इन, अगर अंतर मन में है तो वो आपके चेहरे पर, आपके भावों पर, आपकी अभिव्यक्ति पर, आपके बॉडी लैंग्वेज में, हर जगह वो अपने आप एक्सप्रेशंस लेकर आ जाएगा। विद दीज वर्ड्स ऑफ माइन आई वुड रियली एक्सटेंड वार्म थैंक्स टू ऑल द पार्टिसिपेंट्स हु वर लिसनिंग हियर पेशेंटली, और बहुत टाइम से जो हम लोगों के साथ बार बार इस मंच पर आकर के जुड़ते हैं और हमारे एमिनेंट स्पीकर्स को यहाँ पर सुनते हैं, उनका आभार व्यक्त करती हूँ। साथ ही हमारी बहुत एनर्जेटिक छोटी सी प्यारी सी रिसर्च स्कॉलर जो अब अपना करियर स्टार्ट कर चुकी हैं, पृथ्वी सेंगर, उनका आभार व्यक्त करती हूँ, बिकॉज शी इज द वन हु इज होल्डिंग दिस टेक्निकल बैकग्राउंड स्टफ ऑल्सो। जितने हमारे ऑब्जर्वेशंस जिन लोगों ने हमारे साथ यहाँ साझा किए, उन सबका आभार व्यक्त करती हूँ, क्योंकि कोई भी कार्यक्रम जब हम करते हैं उस कार्यक्रम के साथ एक पॉजिटिव फीडबैक आना अपने आप में एक प्रोत्साहन का माध्यम होता है। वो पॉजिटिव फीडबैक हमें और स्ट्रॉन्ग करता है, जिससे हम अनवरत अपनी इस यात्रा को जारी रख सकें। अनडाउटेडली विदाउट द स्पीकर्स द प्लेटफॉर्म वुड हैव बीन बैरन। सो फर्स्ट ऑफ ऑल आई वुड लाइक टू थैंक दिस यंग एंड एनर्जेटिक स्मार्ट विद अ यूनिक स्टाइल Sagar, who had that lovely smile and the way he has communicated everything, that was actually connecting to the hearts. वाकई में मन से बोला, जो भी बोला, तो वो आपने प्रधानमंत्री जी को एक्चुअली में फॉलो कर लिया, सो दैट वॉज लवली, बहुत सारा आशीर्वाद आपको। वर्मा जी ने जो भी बातें बोली बड़े ही सरल तरीके से, लेकिन बहुत गूढ़ थी वो बातें, शुरू से लेकर अंत तक, इफ आई से फ्रॉम ए टू जी he has tried to tell that what is basically communication and how it can be managed and maintained and then relished also. Ek baat hoti hai ki aap communication kar lijiye, baat khatam ho gayi, but then only we can relish if that gives that value. So thanks a lot Verma sir for your all the delightful insights here. Janendra ji, aapka special aabhar. With all that, you know, that expressions of positivity, जहां हमने इस टॉपिक का नाम रखा हुआ है, an epic of positive communication, that entire thing reflects from your body language as well, from your facial expression, undoubtedly remarkable voice that you have been gifted with and you're taking care of it. So wonderful, with all the speakers, आप तीनों का दिल से आभार, प्रोफेसर भानावत की तरफ से भी, बिकॉज ही इज द वन हु इज एक्चुअली होल्डिंग द एंटायर फ्लैग अंडर विच वी आर डूइंग दिस, एंड अ ह्यूज थैंक्स टू आवर पेट्रन प्रोफेसर भानावत, जिनकी वजह से ये सब कुछ हो पा रहा है। सो विद दीज लाइंस आई वुड टेक ऑल योर लीव, रेस्ट प्रोफेसर भानावत, नेक्स्ट। बस अंत में एक अपील और, कि हमारे इस वैचारिक अभियान को आगे बढ़ाने के लिए जिन मित्रों ने अभी तक हमारा YouTube चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है, वो सब्सक्राइब करें, अपने मित्रों के साथ शेयर करें और अपने कमेंट्स के द्वारा हमारा उत्साहवर्धन भी करें, क्योंकि ये यात्रा यहीं तक नहीं सिमटे। 230 रजिस्ट्रेशन देश भर से अपने आज के इस आयोजन में हुए, और बहुत कम होता है कि 40 के ऊपर ये संख्या पहुंचे अटेंड करने वालों की, क्योंकि अब ऑफलाइन मोड में बहुत सारी गतिविधियां शुरू हो गई हैं, तो सभी को अपना समय नहीं मिल पाता, लेकिन आज ये अटेंडेंस 40 और 45 के बीच में मेंटेन रही है, तो इसका सारा श्रेय हमारे एक्सपर्ट्स और शायद विषय दोनों का एक सम्मिलित प्रभाव है कि अटेंडेंस भी अच्छी रही, पार्टिसिपेशन भी बहुत अच्छा रहा। तो बस आपसे यही अनुरोध है, क्योंकि हम अभी जैसे ही इसका रिकॉर्डिंग हमको मिलती है गूगल मीट के माध्यम से, हम इसे यूट्यूब पे शेयर करेंगे, और आप सभी से अनुरोध है कि इस अभियान को आगे बढ़ाने में अपना सहयोग दें, क्योंकि ये जो विचारों का निवेश है ये एक दिन का काम नहीं है, ये सतत प्रक्रिया है। आप सभी की आहुति इस विचार यज्ञ में अपेक्षित है। इन्हीं शब्दों के साथ हमारा जो अगला एपिसोड है, अभी हमने डिसाइड नहीं किया है उसकी डेट और विषय, जैसे ही तय करेंगे तो जो हमारा सिस्टम है सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स और ईमेल के माध्यम से
आपके साथ शेयर करेंगे। सभी रजिस्टर्ड पार्टिसिपेंट्स जो अब तक हमारे वेबिनार्स में होते रहे हैं, हमने उनका एक डाटा बैंक तैयार कर लिया है ईमेल्स का, लगभग 3000 के आसपास हमारे पास ईमेल हो गए, उन सब के साथ हम ये वीडियो शेयर करते हैं फेसबुक, व्हाट्सएप, टेलीग्राम और ये इस तरह के जो सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स हैं उन सब पर हम इसको अपलोड करते हैं। और बस आप सभी से सहयोग और इस यात्रा को हम इसी प्रकार आगे बढ़ाते रहेंगे, इसी आशीर्वाद के साथ जय हिंद जय भारत। हाँ सर, थैंक यू वेरी मच।